morning and welcome, sorry, good afternoon, dear students. Welcome to FTD, which is based on SBI review of reading and planning. I am Pradosh Mishra. Let us start today's FTD discussion based on English subject. So you see here, let's go to the board first. So see now, first thing is, say purchase on. Now, our error detection of purchase, so let us start the river. Asa goes to the qualified of the law. So you see here, देखो सिंपल जैसे कॉलिंग क्वेश्चन सम पार्ट ऑफ द सेंटेंस में है एरर्स यू हैव टू फाइंड आउट व्हिच पार्ट ऑफ द सेंटेंस हैज एन एरर एंड सिलेक्ट द एप्रोप्रिएट ऑप्शन तब देखो आप द नेशनल टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप ऑफ इम्यूनाइजेशन इज अ ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स एंड इंडिया का एक बुक परफॉर्मेंस ऑफ मार्कर ऑफ ए बुक का काम करे पर करेगा बाबा इट रिफर्स टू एक्सपर्ट्स व्हिच इज प्लुरल देनो हु पर जो भर वाला सी इट मस्ट बी प्लुरल देखो इट इज मीट On an annual basis, माने प्रति वर्ष meet करेंगे कौन पे? To discuss the technical and the policy issues pertaining with बाकी ये बोलते हैं pertaining मतलब विक लगे हुए हैं what we use here pertaining मतलब we use to क्या नाम है ये कौन सा जो pertaining to what the program and subject देखो ये subject का मतलब you might be wondering sir इस subject को आपका plural कहाँ लगेगा some logic तब ये इस subject की क्या कुछ चीज ना हमारा ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स को जल्दी तो इट इज सजेस्ट वर्ड का एंड मीट वर्ड का बुक माने मीट वर्ड का एट अ प्लुरल करो इट इज वर्ड का प्लुरल दिस आई होप यू आर करेक्ट बेटर बेटर कंफ्यूजन असे कौन ना सर हमने जाने छु ए ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट पर वर्ड का सिंगुलर लगे मतलब यस इट इज करेक्ट ए ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स वांट मी टू वांट से पर टू हेल्प मी आई एम जनरली वांट्स करो छु बट इन ईएस एंड सम अदर काइंड ऑफ बुक्स इज आल्सो रिटन वांट बी लिखिबल बट देखिए हमें कौन करेगा ना प्लुरल Why? That is because it is a group of experts that have a relative pronoun used to that relative pronoun is who. Who does refer to it? Who does who? The who by the character of one will refer to it. So it is who does refer to it. Experts who can be a part of it. I hope it is clear, sir. Next, what you have done, give me a second. There you see. It appears in second. The prevalence of violence and aggression. That is a total number of subjects. It is opposite preposition. आने जाने जो प्रीपोजिशन द्वारा तो ये डेटा नाउन फ्रेज पर हम जॉइन करेगा का माने कौन हो फर्स्ट नाउन से भर का सिर्फ प्रीपोजिशन नो तो फर्स्ट नाउन हियर इज प्रीवेलेंस प्रीवेलेंस इज सिंगुलर फिर वर्ब सिंगुलर का सिर्फ पहले आप पढ़े आर हो कि इट इज इज हो आंसर ए रहेगा आई होप यू आर गेटिंग इट दिस इज इजी स्टफ तो जवाब बताओ नेक्स्ट को एक सेकंड फिर सो मिस्टर मोदी वाज इन मेक्सिको देखो इस ऑफ डिफरेंट On the last leg of it, अच्छा ये मैंने five nations वाले लिखे हैं। Suppose इन दिनों लिखे हैं, देखो बोलो तो ध्यान दो कि S T A Y S stays in कौन सा भी बोलेगा? Five star hotel लिखे भी ना, five star सब hotel लिखो। आने जाने जो थे, हमें five star hotel लिखे। We do not make this word as a plural. ये सब तो same लोग जाके apply करेगा। कौन सा भाई चाहिए? It is a left hand five nation store, Amishta Bukhara. I hope you are getting it. How will you five nation store? Okay, I hope you are getting it. It's easy. So, three number pala. So, what can you go for? Give me a second. That is. We all remember, Amishta Bukhara remember. One, tales of meaningful stories of Manika Hamra. How? Kermiti. Amar grandparents, Manan of generation. One to play, river cross to play, long distance to play, and on same ko path re jao le kon kan puri discuss pura ki kuch error ko bhi ho akhir mein kon lagta hai sadly a disconcertingly mane samne kuch makes upset eight ta ho chuki hai kon lagta hai baba ki a last number of ame jani chu sabse bada vyakti mein kon na a large number of pare ana plus नाउन जो आसीबो ए नाउन का लिखे हो प्लुरल प्लस वर्ब जो आसीबो से नाउन जो हो प्लुरल ये सब ना ए लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर वेटिंग एंड दे बोल चुना है खाली बेटा क्रॉस ए लार्ज नंबर ऑफ चिल्ड्रन पास है फेसेस ऑफ के एंड फेस ऑफ वर्ब का नाउन प्लुरल का दे आल्सो फेस द सेम ग्रीन आई होप इट इज ओके सो ये पांच चार के क्वेश्चन नंबर सरला आगे तो जवाब इन सेकंड ओके दिस इज नोन एज यू नो व्हाट मैच द कलर कलर को मैच करबा आको सॉल्व करबा सब इजी ऑप्शन होची कोन करबा ऑप्शन अनुसार तमे कोन करबा डिसाइड
the correct choice. And option one से देखो ना मैं दिन आंसर को सॉल्व करेगा. You must look for two things. One is grammatical clue and another thing is the sentence clue. Grammatical clue माने दीटा जो कि clause clue होगा मैं कौन से वाले functions में use करूँगा. बड़े उदाहरण दे. अगर देखो sentence clue का भी माने कौन? ना दीटा clause जो कि पूरी linkage का कौन? Same आस्ते माने and करेगा. Opposite आस्ते माने कौन करेगा? What करेगा? Reason आस्ते वाले why since because करेगा. तो यहाँ को कहा जो contextual clue. दीटा जिन सब देखिएगा. चलो सहज जिनसे लोग पूछे बात प्रथम है मु जाने छे जे ए डेस्पर्ट देखले मने भारी खुशी लागे कारण डेस्पर्ट सब अपोजिट के करू तो चलो एटा को फिर देखबा डेस्पर्ट बीइंग द ओनली 25 केवल 25 वर्ष रे ही इज सो रिच हम बड़े क्लूड जाने बस सो पाथ रे कोना से करबो आइदर आइ दस करबो नॉट लेट दैट इज करबो अच्छे की एडे इदिरा भीतर अच्छे बी डी के बा बी ई पूरी मने ना बी डी अच्छे दैट इज ही ओन से लक्षण का तो बी डी होचे डेफिनेटली करेक्ट एटा तो हबई हम चलो ए को देखिबा अपुनी अछि बी को देखियो ए ई रखथि लिंक होचे कि इट इज नॉट पॉसिबल टू हैव समथिंग दिस इज सिग्निफिकेंट एटा खाइ छे द शॉप इज रनिंग क्वाइट वेल हमें कोन नया वर्ड तो एटा उठे सेंटेंस एटा वर्ड सेंटेंस दीटा सेंटेंस को जॉइन करबे मतलब क्लॉज को कनेक्ट कर दत किछि कनेक्ट कर नै फर्दर मोर दीटा सेंटेंस मीनिंग न था नै सो व्हाई वेस्ट टाइम ये बिल्कुल फकनी ए एफ को देखिबा ए जे ए ए रे मतलब लिखा जे कोन इट इज नॉट पॉसिबल टू हैव समथिंग आंसर इज ए एफ कर दे इट इज नॉट पॉसिबल टू हैव समथिंग दिस सिग्निफिकेंट दैट डज नॉट अंडरस्टैंड एवरीथिंग दैट इट डज दैट ही डज नॉट अंडरस्टैंड एनी स्केटी दैट दिस सेंटेंस विल लिंकेज नाही सो नॉन ऑफ दिस आंसर केवल सी करियो आई एम मेकिंग इट क्लियर हमें क्वेश्चन पांच आंसर केवल सी करियो ओनली बी एंड डी इज करेक्ट बोथ ऑफ देम करके आज हम स्टार्ट स्टॉप से नेक्स्ट को देखा वन सेकंड हियर अच्छा एटी कौन लिखा है लिंक पर जो स्टार्ट कर लिया देखो इट इज द ड्यूटी ऑफ एनी पब्लिक ऑफिसर पब्लिक ऑफिसर ड्यूटी का सिटीजंस का अंदर सेवा करेगा तले को लिखा है टू सर्व द कॉमन मैन हम लोग डायरेक्ट लिंकेज पाइल ए आउ ई रो क्लियर सिर्फ नेक्स्ट लॉजिक हम देखिबा सी नंबर देखो कौन लिखा है दो वी आर गोइंग टू सेलिब्रेट इंडिपेंडेंस वी आर येट टू अचीव ट्रू फ्रीडम रेडी लगा को पावर के मैच को जोड़ना है तमा दो र मीनिंग बुझी ना कंट्रास्ट और कंट्राडिक्शन देखैबो क्लियर नेक्स्ट को देखो नोबडी वांट्स टू बी टैग्ड एज अ फेलर टैग माने तो क्लासिफाइड और रिकॉग्नाइज्ड एज अ फेलर ताहा को बडे फेलर रूप में हम कहबा ता पता लागी को नहीं बट राहुल डिड नॉट हैव एनी इशू तिन तक मैच कर छिना नहीं सो देखो ए ए सी डी गुड गुड जस्ट पढ़ी के लिंक पर है छि यूजिंग कॉमन सेंस एंड अ लिटिल बिट ऑफ लॉजिक आराम से तुम्हें लाभवान ही करबो सर एक क्वेश्चन जाकर पहले एग्जाम में निहाते करियो इट इज नॉट दैट डिफिकल्ट मार्क्स से ही गुड़ा लो अब आसे गए छि स्टार्ट एडी कौन छि ना लिखा है देखो बॉलीवुड मूवीज आर डूइंग ग्रेट चलो बॉलीवुड से का मैच गिव मी अ सेकंड ये देखिए हो गया ना मैं सेकंड अब देख लो सॉरी साइंटिस्ट विल डू समथिंग साइंटिस्ट फ्रॉम बॉलीवुड संगरे दूर दूर तक कोई नाता नहीं कारण ए र तो कहां से तो होगा डी को देखो चलो देखो हम देखिए बी ऑप्शन दे छे ना तो सी डी को अगर देखे देखा रेन सब सीजनल बट नोबडी पेज दिस टू करी इट रेन र ए सेंटेंस को शब्द से में किसी लिंक नहीं तो देखो ए को काट दे सी को काट दे बी को काट दे बी र मान दे दे डी डी हो बैंकिंग सेक्टर मेंस रिवाइव इटसेल्फ नोबडी पेज एंड हिज टू हिज क्वेरीज बैंकिंग सेक्टर और हिज संगे कौन संपर्क अछि नहीं जमा लो गोटे जन संगे मतलब तो पिले वेन आर टाइम लिंक टू सेंटेंसेस इफ देयर इज नो लिंक माने माने लिंक बाहर करबा नहीं जो आज्यूम द लॉजिक
कौन लॉजिक अनुसार वाट है चित्र रेखा को मानव द एवं परिपोती गणेश नेक्स्ट को देवा वर्तमान डिफेंस करें चलो एडिशनल नंबर लगा जो आपको देखो द डैश ऑफ ऑनेस्ट पॉलिटिशियंस इज अ रीजन फॉर द डैश के ऑफ द कंट्री तो ये रीजन हो जे एमानन को लगे कंट्री का एयर कॉस्ट है अच्छा हो प्रथम में बात दिखला एडी बात में ऑफ नेगेटिव प्रीपोजिशन एडा हो जे बड़े कौन नाउन फ्रेज एकटे जो वर्ड आसे से बटे मत निहाते बटे नाउन हितो ये हो जे ग्रामेटिकल चेक काम को जेवा चलो को वर्ड ने नाउन ही करबो एलिमिनेशन करबा स्पार्स क्या क्या करबे थैंक यू एक दिन सर स्पार्स मीनिंग हो जे वेरी लेस और लिटिल और स्पार्स वर्ड हो जे बटे adjective the adjective lama na sunne kar ye rakha hai hala second ka ka agura ho aur sab ka naam na chahiye the lack of meaning hala abhav chalo first word ka correct lag chahiye the lack of honest politician is the reason for the kon kare progressive state of the country eta ta logic ni galat the kara jodi politician man kar abhav achi ta mane ki the negative thing ta mane yaar result ta sab negative asya kartha eta positive word chahiye progressive company logic हां एबंडेंस ऑफ ऑनेस्ट पॉलिटिशियन इज द रीजन फॉर द सैड स्टेट ऑफ द कंट्री अगेन ये बोलते हैं यदि हमारा पॉलिटिशियन मानकर एबंडेंस अच्छी माने हम पाखरे बहुत गुडे ऑनेस्ट पॉलिटिशियन ऑप्शन दे हम कंट्री का अवस्था भल हो बात खराब के दे हो तो ए बी ई बी डी आर एलिमेंट केवल रहेगा ए और सी शॉर्टेज ऑफ ऑनेस्ट पॉलिटिशियन इज द रीजन फॉर द मेजर गुड स्टेट ऑफ द कंट्री बिल्कुल करेक्ट लाउ देना है बेटा जेहेतु हमारा ऑनेस्ट पॉलिटिशियन का शॉर्टेज अच्छी नो पार्टनर अवस्था दे सोचनी तना आंसर हमें सी करेगा 8 नंबर पर आई होप यू आर गेटिंग इट 9 नंबर पर जवाब वर्तमान एटी वाला प्रति सेकंड जन हमारा ग्लो है जैसे लिखा है इट इज इन द सेकंड एंड थर्ड ईयर कोई लोग का सेकंड एंड थर्ड ईयर ऑफ द चाइल्ड्स लाइफ एटी को सेंस का सोच जे टाइम का सेंस सोच ने ने अपना वर्ष 2 वर्ष 3 वर्ष 7 वर्ष 28 वर्ष एटा टाइम सेंस सोच जे जदि टाइम सेंस ऑफ जी माने हम एते बडो वर्ड यूज करे तो टाइम सेंस से रिलेटेड दिबो आंसर हो बी प्रत्येक तरह सॉल्व हेल्प माने क्रोनोलॉजिकल तो एटी आंसर कोन हो जेबो रैपिडिटी तमे कहबे सर प्रोसेस करे तो हे बने बिल्कुल प्रोसेस जे करियो मतलब अल्फाबेटिकल का हो बने हम दीडे जन करेक्ट हो जात जो वर्ड टाइम सेंस से चित्र कहबे रैपिडिटी अर्थ कोन हो जेता हले ना ओटे चाइल्ड रो सेकंड एंड थर्ड ईयर पे द डेवलपमेंट ऑफ मदर मेंटल प्रोसेस जितने स्पीड में डेवलप है ताको रैपिडिटी बोली कहा जाए छे एटा बहुत जल्दी हमें अपरेंट में बुझी पड़ेगा एंड इट सीम्स मोर रीजनेबल टू अडॉप्ट स्ट्रिक्टली क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ऑर्डर माने टाइम ऑर्डर टू नोट द सेम कांसेप्ट क्लियर है ना तो ये हम कौन कर ले सके देख लीजिए फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर थर्ड ईयर में कहते हैं चाइल्ड्स लाइफ टाइम और सेंस ऑफ जी तो हम डायरेक्ट टाइम और रिलेटेड वर्क ऑन क्रोनोलॉजिकल एक क्वेश्चन को सॉल्व करें तो जितने कह दे ग्रामेटिकल क्लॉज रहे द सिक्लूज रहे और सेकंड होती कौन ना हम तो सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट क्लॉज का रहे और ये जो तो बैलेंस करके एक क्वेश्चन को सॉल्व करा है तो वे परफेक्ट एंड नाइन लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन का क्वेश्चन इन द ऑटोमेटिक वर्ल्ड बूस्ट रिफॉर्म्स टू इंक्रीज इन द प्रेशर दैट इज डैश बाय द टर्बो चार्जर क्या के बुझिबा एडी लिखाई छे टर्बो चार्जर एडी लिखाई छे प्रेशर प्रत्येक क्वेश्चन बता दे टर्बो चार्जर प्रेशर को कोन करे पंप तो वैल्यू 3 जेकर मैजिशियन हम माने प्रेशर को से ट्रांसफर करबो कि ट्रांसफर माने गोटे दिन से वाले दिन से को चेंज करबो कासे ट्रेड किछ लगाए नि तो ट्रांसफर हम माने इनहेंट करबो कि जमा लो जनरेट करे करबो माने ना चार्जर का सब प्रेशर को जनरेट करबो ठीक है लिंक पर आंसर दे दियो आंसर के क्लियर एंड दे बुझी करबो सो जो नेक्स्ट को 11 इट इज अबाउट यूजिंग द चैप्टर व्हाट इज द चैप्टर व्हाट को इंटरचेंज करके सेंटेंस का मीनिंग तो बहुत एठी हमें एजुकेट करेगा जो चैप्टर व्हाट इज देख पर तो होल्ड એટલે મને એપ્રિસિએશન ફોર લેટર કે મેન્ચેસ્ટર હોગો સ્પેલિંગ મિસ્ટેક હોચી જોસ મોરને હોચી એન્ડ સેડ ધ પ્રોડક્ટ વર્ક વિથ અગેન તો કો કો વર્ડ ગ્રુપ પર મે યે કે ચેન્જ કરીયો દેખ દેખો પડીબો ઇટ ઇઝ લાઈક ધ ડિસ ડિસ પર મે જાણીશ પર પોઝિટિવ પર નામ રહેલો એના કે નામ માટે ઠીક છે मेनी कौन है जेसी रॉक ऑफ द प्लेयर जान आहो जे इन हैजर्ड हैज रिवील्ड से रिवील कला कौन ना तार अप्रिशिएशन से जणो अप्रिशिएट कहो द अप्रिशिएट को जे एडा बाबो एम काइंड ऑफ मिस्टेक के जेडा बाबो मैनचेस्टर यूनाइटेड रो मैनेजर के जोश मोरिनियो को एंड सेड
ଏହାକୁ ଆପ୍ରିସିଏଟ୍ କରିକି କହୁଛି କିଏ କହୁଛି ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ହାଜର କହୁଛି ଯେ ପର୍ତ୍ତୁଗୀଜ ପର୍ତ୍ତୁଗୀଜ ମାନେ କିଏ ଜସ୍ ମନିଆକୁ କହିଥାଏ ସେ ପର୍ତ୍ତୁଗାଲ ଲୋକ ବୋଲି ତ ପର୍ତ୍ତୁଗୀଜ ଇଜ୍ ଦ ୱାନ୍ କୋଚ୍ ହି ୱୁଡ୍ ଲାଇକ୍ ଟୁ ୱାର୍କ ୱିଥ୍ ହିମ୍ ଅଗେନ୍ ଆପ୍ରିସିଏଟ୍ କରୁଛି ତ ତା ବିଷୟରେ ପଜିଟିଭ୍ କହୁଛି ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟା ଆଡଜେକ୍ଟିଭ୍ କରେକ୍ଟ ଅଛି ନୋ କରେକ୍ସନ୍ ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଏର ଆନ୍ସର ଆମେ କି କରିବୁ ଇଲେଭେନ୍ ନମ୍ବର ଇଜ୍ ଲାଇକ୍ ଦିସ୍ ଟୋଟାଲ 12 ନମ୍ବର ଏଇଠି ଲେଖା ହେଇଛି ଅଣ୍ଡର ଟ୍ରିମେଣ୍ଡସ୍ ଆଉ ଟ୍ରିମେଣ୍ଡସ୍ ଉପରେ ଆଡଜେକ୍ଟିଭ୍ ତାପରେ ନାଉନ୍ ଆସିବ ନାହିଁ ତେଣୁ ଟ୍ରାଇଙ୍ଗ୍ ତ ବିଲକୁଲ ହବନି ବାପା କ'ଣ ହବ ଅଣ୍ଡର ଟ୍ରିମେଣ୍ଡସ୍ ପ୍ରେସର ହେଇପାରିବ ନା ନାହିଁ ତାହେଲେ ଏ ଏଣ୍ଡ ସି କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିଦେବା ତାହେଲେ ଠିକ ହଉଛି କି ଦେଖି ଅଣ୍ଡର ଟ୍ରିମେଣ୍ଡସ୍ ପ୍ରେସର କମ୍ ଟୁ ଫ୍ରମ୍ ଦ ମିଡିଆ ଏଣ୍ଡ ଦି କଂଗ୍ରେସ କ'ଣ ପାଇଁ ନା ଫର୍ ଟେକିଂ ସମ୍ ଆକ୍ସନ୍ ଏଗେନଷ୍ଟ ସାଉଦି ଆରେବିଆ କେତେବେଳେ ନିଆ ହେଲା ଆଫ୍ଟର ଦ ସଡନ୍ ଡିସାପିୟରେନ୍ସ ଅଫ୍ ସାଉଦି ଡିସିଡେଣ୍ଟ ଏଣ୍ଡ ଜର୍ନାଲିଷ୍ଟ ଜମାଲ ଖାସୋଗି who he interviewed, Mr. Trump told the reporters. Mr. Jamal told the reporters that he is trying he is trying to get at the bottom of the issue and has sought on details of it from further. Then the sentence is clear, maybe A and C. Okay. I hope answer would have become clear. Next to the part. Voted to leave and is one of Britain's main pressing points to the continent gained much after it emerged that it was the work of Banksy. The attempts of artists who till this time had not been known in his political views on the overwhelming Brexit referendum. Which is one of the most important things. What is the most important thing? What is the most ভার্ব কে মডিফাই করিব মানে অ্যাডভার্ব মডিফাই করিব মানে তার মানে আমরা কোন করিব ইয়া করব এটা অ্যাডভার্ব কাট এটা দেখো এটা একটা ওয়ার্ড আছে কনটেনসিয়াস ইয়ে তো অ্যাডভার্ব নো এই লেখা আছে কোটে ইলিউসি ইয়ে তো একটা অ্যাডজেক্টিভ অ্যাকেনসন ইয়ে তো একটা নাউন আছে অ্যাডভার্ব কাটা কোন আছে ওভার ভেরিডিং ঠিক আছে না ইয়ে সর নো এটা আমরা প্রথম কোন করিব এ এন্ড বি চেঞ্জ করব লেমিনি ঠিক হবে না দ ইন এ নাউন জো নাউন এটা ওভার ভেরিডিং রিপোর্ট করতে কোন রিপোর্ট করতে to leave and is one of Britain's main crossing points to the continent gained much much correct or much very good adjective to be used. Now we have a noun. Noun is a good thing. If you have a question, you can ask the noun. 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 What is much attention? Much attention. After the emerged there, they have said that someone was in the it was the work of Banksy. The dash artist, the artist said a noun, it would adjective ଗ୍ରାମାଟିକାଲ ମାନେ କ'ଣ ହବ ଏ କାମ କରିବାକୁ ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମ କାମ ସରିଯାଇଥିବ ସରିଯାଇଥିବା ପରେ କୋଉଟା ହବ ଫାଷ୍ଟ ପରଫେକ୍ଟ ହବ ନା ନାହିଁ ତାହେଲେ ଆନ୍ସର ଏଠି କରିବ ହ୍ୟାଡ୍ ଲିସନ୍ କରିବ ବି ହବ 14 ହବ କଥା କ୍ଲିଅର ନେକ୍ସଟ କରିବ 15 ନମ୍ବର ଲେଖା ହେଇଛି ସି ହ୍ୟାଭ୍ ବି ପ୍ରଥମ ଜିନିଷ ଭୁଲ ଅଛି ସି ପାଖରେ ହ୍ୟାଭ୍ ହବ ମାନେ କରୁ ମାଗେ ହ୍ୟାଭ୍ ଲେଖିବି ଏଇଟା ତ ହ୍ୟାଜ୍ ବିନ୍ ଟେକେନ୍ ଟୁ ଦି ହସ୍ପିଟାଲ ପୁରା ଠିକ ବଟ୍ ଏଇଠି ବାଟା କ'ଣ ଶିଖିଲେ ବାପା last week ଖାନେ କଣ ହେଲା ସିମ୍ପଲ ପାଷ୍ଟ ହେଲା ଆମେ ରୁଲ ଜାଣିଛୁ ଯେ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ପରଫେକ୍ଟ ପାଖେ କେବେ ମଧ୍ୟ ଲାଷ୍ଟ ୱିକ୍ ମାନେ ପାଷ୍ଟ ଟେନ୍ସର ୱାର୍ଡ ୟୁଜ୍ ହୁଏନି ଯଦି ପାଷ୍ଟ ଟେନ୍ସ ଅଛି ମାନେ କ'ଣ କରିବ ଆମେ ସିମ୍ପଲ ପାଷ୍ଟରେ କନଭର୍ଟ କରିଦେବା ତାହେଲେ ଏଠି କ'ଣ କରିବ ସେ ହ୍ୟାଭ୍ ବିନ୍ ଟେକନ୍ କରିକି ୱାଜ୍ ଟେକନ୍ କରିବ ତେଣୁ 15 ନମ୍ବର ଆନ୍ସର ଆମେ ଏ କରିବୁ ଆଇ ହୋପ୍ ୟୁ ଆର୍ ଟେକିଂ ଇଟ୍ କ୍ଲିୟରଲି 16 ନମ୍ବରକୁ ଦେଖ ଏଟା କାଇଛି 16 ନମ୍ବରରେ ଇଫ୍ there were more hours in a day papa dekhlo and if plus to where mane eta kon hela second conditional structure ka mane
एडी जदि वेयर अछि एडी मेन क्लोज कोन करबा जदि जगह करबी कोन करबा आई वुड ग्लैडली हेल्प विद दिस प्रोजेक्ट एन आंसर बेटी ए 60 नंबर आंसर ए हे जो क्लियर तब 70 नंबर को देखबा इन्वेस्टिगेटर हैव बीन ट्राइंग टू डिटरमाइन कॉज ऑफ द फायर हैव बीन स्टिल ट्राइंग हाउ मेनी आज वे ट्राई करबा इज द 10 नंबर का आंसर हबो एलपीएससी 70 नंबर आंसर हबो बी क्लियर नेक्स्ट जवाब 18 नंबर इज जवाब एटी से कहि को वर्ड का यदि इनकरेक्ट मीनिंग हो ताको में चेक कर थोड़ा सेकंड दिया ओके लेट अस सी अठारह नंबर क्वेश्चन आंसर लिखो तो कौन कहते वी कंसीडर आवर डिफिकल्टी टू बी एन एडोरेशन एडोरेशन का मीनिंग कुछ समय मान लेते पति की सेलिब्रेशन अच्छा हम हाली में सेलिब्रेशन कर रहे हैं अपन ही अपने को सेलिस वे वन इजीली बीटन दिस गेम लास्ट सीजन माने कौन मतलब लास्ट सीजन में आपको हमें बीट कर दिया तो ये हाल ही में तो एटा बाय चांस अपॉर्चुनिटी है पूरा चूज करबा एडोरेशन एंड बीट माने प्रथम नंबर आंसर ए क्लियर एबे 19 नंबर को देखो 19 नंबर कौन लिखे छे प्रिटेंडिंग टू बी इन सोर्स ऑफ लीगल सब्सटेंस फॉर पर्सनल यूज द अंडरकवर ऑफिसर होप टू इन्फॉर्म द ड्रग डीलर इनटू रिवीलिंग देयर सोर्स कौन बोले छे भाई रे ता प्रथम नंबर तो ए क्लू हो छ कौन आमे तथा तो ता पाते ना है ड्रग डीलर पाते लीगल सब्सटेंस के बारे में इलीगल सब्सटेंस रहबो एडा प्रथम बोले क्लियर है ना इलीगल माने क्रिया आइटा इलीजिटिमेट इलीगल एंड इलीजिट अच्छा तीन ना जगह इल अछि तीन ना जगह मीनिंग सेम ना डिफरेंट प्रॉपर्टी की मीनिंग डिफरेंट है ही इज माय इलीजिटिमेट सन एटा को मीनिंग हो गेला ओके इट इज इलीगल टू पे ए ब्राइब ओके यू शुड नॉट बी इन इलीजिट रिलेशनशिप तो तीन ना जगह तीन ना डिफरेंट पार्ट है एनीवे इट इज सॉफ्ट का कुछ मान इलीगल बने और इलीगल तो कौन करबो ना सेकंड ऑप्शन वर्ड है देखो गुडन चार्म एनचेंट एंड एट जन को चार्म करबा किबा जन को एनचेंट करबा इट्स अ पॉजिटिव सेंस में यूज डिगर में जन को मैनिपुलेट करके इन्फ्लुएंस करबा नेगेटिव सेंस में नेगेटिव सेंस में हम करे कि कौन करबा ता पुलिस ता पूरा प्रिटेंड करची मिच्छ करची कारण मिच्छ करी कि पळ पळ कोसे चेक से ड्रग लीडर को धरिबो माने से तब मैनिपुलेट करियो माने तो आंसर करबो इलीगल एंड डिगर आंसर आई होप यू आर गेटिंग इट 19 नंबर तो 20 नंबर को देखिबा एडा सब पासेज अछि बा बैंक नेशनलाइजेशन
is a question, what approach will the Jombing bank manager take to bring the issues? That's what I mean. Jombing manager, if you have a paragraph, 7th or 8th paragraph, either they will take much bigger risk in the hope that they can make money, or they will hold cash and give a few necessary risky loans. The answer is 2, 3, and the answer is either 2 or 3. Okay. Passive is a direct question, the passive question is an easy question. You must remember. Next question will be about the second video. 4. Find the incorrect statement on the basis of the given consensus. The bank must not have Prime Minister Indira Gandhi was a politically motivated step. Bilkul, political thinking, Mr. was a highlight for the first paragraph. Nirakam, Mr. Strategist at Credit Suisse is of opinion that RBI has not been stringent enough. Third paragraph, third and fourth paragraph. The checker, the governor, Jim, to clear the mess of growing NPS has created a positive perception. Wrong answer, edit language, perception is becoming adverse with perception, direct technology. Only 7, 8, 9 paragraphs are written. Perception is becoming adverse. Maybe direct mention is given 7, 8, 9 paragraphs. So answer it is C, then choose for you. Okay. Next to the bar. What do stressed asset kona kohorichi? এটা তুমি দেখিব 4 অর 5 প্যারাগ্রাফে মেনশন হৈ দিব দ্য ব্যাংক রিকোয়ার্স সাম মোর ক্যাপিটাল টু কভার দ্য লস দ্য ভ্যালু অফ দ্য লস এট আনসার অনলি 3 টা করেক্ট কৰিব দেখে দেবি দেখো সি আরাম সে বতে দে এই সব মেনশন ডাইরেক্ট আছে পাশে যে লেট আস সি কই দ তুমি দেই সি It is great stress under methodology 11.3, which means that the capital they have is not enough to cover the loss of value of the asset. Then, so mention of the asset that direct question is about it. No need to worry. Now, what comes about? Position number. What's the question? Choose the word which is most opposite of the meaning of the word stringent. Stringent the meaning of the strict, give a hard. The opposite is a pump. Flexible, deliver. C is your. Then, the last question number 2. Second, we have triple. Triple or opposite form of it. Triple or opposite form of it. Strengthen, strengthen, and next. Okay. Now, 27 to 30 was your sentence arrangement. That is sentence. After my opening sentence, that you have put out. Do this and that. Okay. We would rather make a choice for those who happen. Every year, Indians spend a crore or 2 weeks from the public exchequer for preventing detailed specific food grades. What is more? See, I have opening. C sentence le mule kaam kare from where C sentence le kuch baat ko mo clue ro kare se what as kana spend spend what apne ko bhi lagna chahiye f pehle mein chana hai we then spend a fortune again to dispose of the file na ko chalo C ko re the kana na ebe f ko ra ho jiba f re ki keyword ne bhi dispose dispose pe puri lagna chahiye next word ta b achi kana hai We would rather not produce this two-week disposal crop in the first place as a production. Can see if to be able to. Now, by one of the they are made a produce for very many. And produce to give our dava. What do you see? B or the alternative we could produce other crops. C F to B D. D hala by one of produce for it. देखा लग रहा है A और E रह गया तो A और E E कितने कौन डिफरेंस है उसके बटे बट स्पष्ट अपीस ओके इधर लगना चाहिए कौन टू दिस इफेक्ट द प्राइम मिनिस्टर हैज रिसेंटली अपील्ड टू द फार्मर्स तो देखो आपका ए जी अपील कर ची एडी कौन आ ची स्पष्ट अपील से ची माने ए ई हो ना नहीं खत्म इजे चला सी एफ बी बी ए क्लियर सो दिस कॉम्प्लेक्स Okay, so English section is okay. I hope you have got the answers. Okay, so I'll see you next time. Thank you.
अरे डॉक्टर ये सारा काम करते हैं
हेलो, अरे से टोटल टा तोड़े 11 हबो ना 10 हबो सब को अरेंजमेंट कोइ छ त दे सब को अरेंजमेंट माने टोटल टा 10 फैक्टर हबो ना हबो नि क्लास ये देखो ये कैमरा देखो ना ये ये काम कर रहा है कोई भी नहीं कौन सर ये तो कौन तो कौन है पेन ड्राइव है ये कोड लगे क्यों
एनसीएम करिबा ना एनसीएम करबो ठीक के करिया पासपोर्ट पासपोर्ट ये बोलो पार्टी करो ने मोस्ट एनर्जी से चेक करो से पार्टी करो First question was, you know, sir, you want to mention, are you selling two doctors? Are you searching? These are the doctor of something. What are the Sneha? How are the Neha? And we have a song of something. What are the Gingar? How are the Vikas? Question was, is the present age of IUC is equal to the sum of the present age of both the sons? Both sons are eggs are equal to the class age. Now, I use the age is equal to one of them. Now, we get out because of S, so I use the sum. After one region, I use the age of chicken, 125% of the sum of the present age of both the doctor. Both the doctor of age is the above. I use the other soy purchases. I want to give them this soy, yet a girl, soy purchase, pretty happy that a child, yeah, like a punch. I'm an hour of people. Because was 20 years older than Sneha. Sneha is the suppose I'm going to Y value. So because I'm going to say you, now Y plus 20. Next. Who was one age? Sneha. That time, 16 years younger to her sister. Sneha, Neha but to Suda was a son. Her Neha was a son. Now Y plus 16. So, Aum equation as well. The Y, how Y plus 16. वर्तमान
लॉस ऑफ 32 इज इक्वल टू सी वाला कितना होता है 4x बोथ साइड 2 को कैंसिल कर दो तो y प्लस 16 इज इक्वल टू कितना सी वाला 2x y के समान और कौन सी वाला y इज इक्वल टू हमें लिख देगा 2x माइनस y इज इक्वल टू हमें लिख देगा 2x माइनस कितना लिख देगा ना 16 एबे आपको कौन पाई छे विवेक आउ रको विकास रो बॉयस मिसिंग केते अछि ना 5x ये थिला 8 वर्ष पहले तले विकास रो वर्तमान वर्ष केते लिखियो ना y cos 28 विवेक रो वर्तमान वर्ष हम जानि ना कि सब विवेक लिख देबी इज इक्वल टू केते वर्ष छ हमरा ना 5x इज इक्वल टू केते वर्ष 5x तो y का अगर पुट कर दो केते हमें ना 2x 16 तले विवेक रो वर्तमान वर्ष केते ही जो अपन 5x माइनस 2x विवेक इज इक्वल टू 5x माइनस 2x तो ये गया 3x अच्छा ये 16 में सपोर्ट मिल रहा तो क्लॉज 16 माइनस 20 तो विवेक रो वर्तमान वर्ष केते ही गया 3x माइनस ये गया लिखता हमरा एबे कौन दिया गया 10 इनवर्स ए को रेशियो ऑफ द एज ऑफ आयुष टू दैट ऑफ विवेक वाज केते दिला 3:1 10 वर्ष तले रेशियो ऑफ एज ऑफ आयुष आयुष रो वर्तमान वर्ष केते हो 5x 10 वर्ष तले लिखतिबो 5x माइनस 10 कहाँ से तो पता लगे विवेक का विवेक का वर्तमान वर्ष हम कितना बार करें 3x माइनस 2 10 वर्ष पर कितने तो बता ले आउ 10 माइनस कर दो 3x माइनस 22 रेशियो हम तो दिया है कि 3:1 सो 5x माइनस 10 इज इक्वल टू 9x माइनस 6 सो 4x इज इक्वल टू 56 सो x इज इक्वल टू 56 क्लियर है x इज इक्वल टू 56 ये हम सो तो वैल्यू मान दो एंड तो x इक्वल टू 14 आसी वाला हमरो एको पूरा जदी बात कर दियो देन कि ये कटे अछि आई सो के कहो के 5x हम आई सो के सेटिंग इनफॉर्म हमरो ना सब पूरी आई सो के कहले कटे हमरो 17 नेक्स्ट स्नेहा के कहो छि y तो y माने कटे आसी वाला 2x 16 तो ये लगे कम पड़ो x अगर 14 पुट कर दियो तो x अगर 14 को पुट कर दे 14 में 28 28 को 16 अगर कर देंगे तो स्नेहा का वर्तमान वर्ष कितना आ जाएगा हमारा ना 12 के आठ वर्ष का है वर्तमान कितने को सही देखो ना तो ये नेहा का कितना अच्छी 5 प्लस 16 तो 16 प्लस 10 26 की 28 आठ वर्ष का है तो वर्तमान कितने ये बता रहा 36 बीजे का कितना अच्छी ना बीजे का मैं बाहर कर 3x 12 x अगर 14 को देखो 14 को x y से 12 तो 30 तेरे बर्तन में तेरे इक्वल आ रहा है ना 30 अच्छी इधर पे बर्तन को ऐसा नहीं कर 3x माइनस कर इसान का बर्तन में क्या होता है ना y प्लस 20 y मार बाहर तो तेरे बाहर बाहर प्लस 2 ये ला 35 आठ वर्ष तो बड़ा दिलाएगी नहीं तेरे बर्तन में तो वैसे ही जो आंसर्स अगर हम आपको हल्ला समझ में बड़ा थोड़ी मिल बहुत सामने अगर क्वेश्चन जा रहा है सिर्फ उनसे सॉल्व कर दो फाइंड द रेशियो ऑफ द एज ऑफ नेहा फॉर द सिलेक्टर नेहा का वर्तमान वर्ष कितना 36 चार वर्ष पहले तो हमने कह दिया जो that of the age of bigger 10 years later bigger ka vartaman vayas hai 30 10 varsh ka hai kitna ho 40 to hum ratio ka dekh lijiye 1 is to 1 ye hai na pehle ye hai na hamara gona na jitna hum logo data mil gaya episode ko dekh liya se ye pad gayi sort se data ko then bhi tab par question diya hai jo tab par question ko diya hai na फाइंड द एवरेज प्रेजेंट एज ऑफ ऑल द टाइम समस्त पर एवरेज एज का कैसे पंद्रह को मिसे करो तो क्या होती है ये रहा 70 ये रहा 20 90 90 ये रहा 26 126 126 ये रहा कितना होता है 70 और 196 पंद्रह को मैंने बाय कितना ये रहा 5 तो 5 को 15 4 46 5 9 45 8 10 हमारे कि एवरेज का मतलब ये जो अपन की हमारा बता सी रहा 39.2 इयर्स ये तो ए अकॉर्डिंगली मैं आंसर पर जो चीज आया पड़ा सी मैं प्रोसेस कौन बोलते थे ले उसे ये करके हम आंसर पर ऐसे सो ला कैटेगरी में बोलते थे डिफरेंस को चलते तो आर्टी हम लोग आंसर आर्टी जीरो आंसर आज के हमारा ऑप्शन ए 14 वर्ष नेक्स्ट हमारा सी हो आर्टी फोर देखिए कौन सी डिफरेंस को चलते हैं एड्रेस का वो यंगेस्ट टाइम में तो चलते हैं तो यार आंसर आज के ऑप्शन बी 85 और 5.9%
ଏଇଟା କ୍ୱେଶ୍ଚନ ନମ୍ବର 2 ଅଛି ଦି ଆଭରେଜ ଏଜ୍ ଅଫ ଦ ଫ୍ୟାମିଲି ଅଫ ଫୋର ମେମ୍ବର ଇଜ 24 ବର୍ଷ ଗୋଟେ ଫ୍ୟାମିଲି ମେମ୍ବର କେତେ ଅଛନ୍ତି 4 ଜଣ ଅଛନ୍ତି ଆଭରେଜ ଆମକୁ କେତେ ଦିଆ ହେଇଛି 24 ତ ସମ କେତେ ହେଇଗଲା 96 ଆଭରେଜ ଏଜ୍ ଅଫ ଦି ହସବେଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ୱାଇଫ ହସବେଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ୱାଇଫ ଆଭରେଜ କେତେ ଦିଆ ହେଇଛି ନା ଟ୍ୱାଇସ ଦି ଆଭରେଜ ଏଜ୍ ଅଫ ଟୁ ଚିଲଡ୍ରେନ ଦିଟା ପିଲାର ଆଭରେଜ ଆଭରେଜ ଏଜ୍ ଅଫ ଚିଲଡ୍ରେନ ଦି ଜଣ ଚିଲଡ୍ରେନ ଅଛନ୍ତି যদি আমরা এভারেজ এজ অফ দি চিলড্রেন টু ধরে নিলে এক্স বলে ধরে নাও তাহলে হাজবেন্ড আর ওয়াইফ এর কাউন্ট হলো এভারেজ লাইক টু তো হাজবেন্ড প্লাস ওয়াইফ এর কে মিশে গেলে কত হয়ে যাবে না 4x দি জন পিতার বয়স মিশে গেলে এভারেজ কত ছিল জন পিতার এভারেজ কত ছিল এক্স জন পিতার বয়স মিশে গেলে কত হয়ে যাবে 2x টোটাল হয়ে গেল 6x क्वेश्चन पर दिया गया सवाल में 96 का x इक्वल कितना सी हो रहा है 60 3 और 60 में से x का बिना बिना का एवरेज बिना बिना का ए का सम कितना ही गया हमारा चलो कौन नहीं जी एडगस टाइम विद 10 इयर्स एवर टू द यंग वन बड़ा बेटा सानो पिला को कितना वर्ष बड़ा हो चुका 10 वर्ष समय समय पर एक्स दिया कितना सी है 10 ये आपका सम के मतलब 2 c1 इक्वल टू 42 और c1 इक्वल टू कितना ही गया c1 हमारा 21 ही गया मतलब c2 हमारा कितना ही हो ऑप्शन बी हो जाएगा नेक्स्ट थ्री क्वेश्चन ए बी सी कैन कंप्लीट वन ए वाला की जो कौन वन नाम क्वेश्चन हमारे 1/9 बी को जी 5% हमारे कितने काम हो जी 1/20 सी को जी 6.66% हमारे कितने 1/2 कितने हो जी 14 তাহলে এ পুরা কাম করার পরিমাণ 9 দিন ধরে বি করিব 3 দিন ধরে সি করিব 10 দিন ধরে কম হবে তাহলে এক্স এর মান কত আসে গেল 1 তো ই এর 20 ই এর 9 ই এর 2 তো পচে দিব এ বি সি বি সি কত হবে কাম হবে কত 80 ডিভাইড বাই 20 এর অংক কত সংখ্যা আসবে 41 তো ই এর 41 আসে গেল তাহলে এর आंसर কত আসে 4 হল 61 বাই 41 বেস फास्ट हम लेते हैं टोटल कितना लेटर होते हैं कितना बार होते हैं कितने लेटर होते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 लेटर ये लेटर हाउ लेटर क्या चीज़ ना 1 2 3 4 अरे कौन सा नाम कितना आ चीज़ कौन सा नाम कितना आ चीज़ कहाँ सा एक बार उसको कौन कितना आ चीज़ अब हाउ लेटर पाकर क्या आ चीज़ बना है तो मैंने कौन सा नाम जो रोई था ताकि तेरे हाउ लेटर से কনস্ট্যান্ট কি 7 হয়ে যাবে 1 2 3 4 5 6 7 তাহলে ভাগ এর কোন রইলো তারপর ভিতরে রইলো তো 7 টা কনস্ট্যান্ট বাদ দিয়ে দিলে হয়ে গেল না ইয়ে রইলো 7 ফ্যাক্টোরিয়াল ডিভাইডেড বাই কনস্ট্যান্ট কি কি লিখতে হবে না c হচ্ছে 1 2 তাহলে 2 ফ্যাক্টোরিয়াল n হচ্ছে 1 2 3 তাহলে 3 ফ্যাক্টোরিয়াল কিন্তু ভাগ এর কত আছে না ভাগ এর কত আছে 4 ভাগ এর কত স্পেস আছে আজ দেখো 2 3 টা 3 টা 4 টা 5 টা 6 টা 7 টা সাতটা প্লেস আছে তখন কতটা ভাগ করে চুজ করে চারটা সিলেক্ট করে দিলে 7 c 4 কিন্তু এই চারটা ভাগ করে চুজ করব মানে কত বিলে আছে কোন কতটা বিলে কি আছে ভাগ এর কোন আছে না ও আছে ও যে বিটা আছে এটা হলো না না ডিভাইডেড বাই টোটাল কত লেটার আছে আমরা এটা কত লেটার আছে ডিভাইডেড বাই রিপিটেশন কোন আছে না c আছে তো এটা n আছে 3 টা আউট ও আছে আমরা দিই ক্লিয়ার যাবে সলভ করে দাও এর आंसर এটা পড়ে আসলো না 7/66 7/66 এর পড়ে আসলো নেক্সট क्वेश्चन বলছে এ এবং সি এ গুলো কাম করে কি হলো বলা 9 দিনে সি গুলো ইজ কি দিনে আপো বি কেন গ্যাস 12 হচ্ছে সি মানে নেগেটিভ কাম করছে তখন দিনে 10 দিন এলসিএম নিলে 360 এ তো এ কত হয়ে গেল 40 সি কত হয়ে গেল 35 সি কত হয়ে গেল 36 কোন দিয়েছি এ কাজ তো কাম করিব সি সি তো কাম করিব 5 দিন
तापर कोई जो ना कैटिंग लाइन में काम का कंप्लीट कर दिया पाएंगे कि ए जॉइन बाय बी एंड सी का ऑल्टरनेट बी एफ सी का ऑल्टरनेट है और आज भी ऐसा है ए एफ सी काम करे कल ऐसे के काम करे ए और बी सी काम करे चले यदि हम ए एफ सी में सी काम करे तो कैसे काम करे बेटी ए बी फाइव ए और बी काम करे तो एक ही काम है जो तुम्हें कितने काम होगा चल तुम्हें टोटल हम कोई बोल रहा है जीरो बोल रहा काम होगा ये ए बी फाइव ये रहा चार तुम्हें कितने काम होगा दिनर काम होता है 8 तो 8 दिन में कितना काम है तो का कहते हैं 4463 चलिए उसका 32 दिन कंप्लीट 356 यूनिट का काम कंप्लीट है टोटल काम कितना है 360 आओ वही वाला कितना काम चला अब ये कोई एओसी एओसी एफिशिएंसी कितना है सर ना 85 टोटल भी 85 एफिशिएंसी है काम में कितना है टोटल लाइक 4 बार 85 आज भी नहीं सर 85 टोटल काम का कितना है सर 8 4 85 हमने दो इनटू ये वाला 18 एक्स इक्वल टू कितना था 720 वक्र का वास्तविक 40 ये वाला होगी तो एक्स इज इक्वल टू कितना था हमारा 20 तो ये 11 का मूल का कितना लिखो 220 ये 7 का कितना लिखो ना 140 है ना पाई आर स्क्वायर हमारा 22 का ऐसा है इनटू ये वाला आर स्क्वायर इज इक्वल टू 1/2 इनटू ए का कितना 220 ये वाला कितना 140 है ना तो ये ना 22 का कितना होगा 200 ये वाला 3 का कितना तो r² = कितना सीखला 4.70 ये ला 490 तो हम रेडियस को से कितना तो रेडियस सम में देख लीजिए हां 70 इक्वल रेडियस अब चला का a और b एंगल इनटू पार्टनरशिप विद अमाउंट ऑफ 7300 रखा है a ऐसे ना कितना इन्वेस्टमेंट करला 7300 b ऐसे इन्वेस्टमेंट करला कितना होगा 1000 से वो है जी ए विड्रॉस 25% ऑफ द अमाउंट आफ्टर 3 मंथ अप टू 3 मंथ को जब फ्री बना 3 मंथ से पहले कौन करला 25% विड्रॉ कर दो ना 1/4 विड्रॉ कर दो 1/4 माने कितना है 1% तो 1% विड्रॉ कर दो ना और क्या करना है 5400 तब तो कौन करे एंड देन 4 मंथ आफ्टर कोई 4 मंथ पहले तो अप टू 4 मंथ को जब फ्री बना तब तो कौन करे ना विड्रॉ कर दो 50% ऑफ द रिमेनिंग अमाउंट लचन में से 50% विड्रॉ कराना 27 और वाला कितना आना 27 और तो बिल बेटा 3 4 7 और वाला कितने ना 5 से और वाला कितना 5 बी सेंटी पॉइंट का 50% ऑफ द अमाउंट आफ्टर 2 मंथ 50% ऑफ द वाला 2 मंथ और 2 मंथ 3 मंथ में कितने 50% ऑफ द वाला और वाला कितने 2400 यानी 6 मंथ आफ्टर तो डॉक्टर 6 मंथ पर कितने की चलना तब तो हम पहले विड्रॉ करना 25% ऑफ द रिमेनिंग 2400 25% 1/4 600 के आना डबल जीरो और ए का कितना होगा 100.30 100.30 डबल ये का जीरो 612 517 134 को 506 234 को 5 तो ए का 567 डबल बी कितना था 4396 ये 2444 ये 1862 समझ गए तो ये का जीरो 6312 128 12901 ये देखो 212 डबल ऐसे बार करना है तीन कैंसिल कर दियो तीन कैंसिल कर देना 18 24 20 27 ये लोग तीन कैंसिल कर ले तीन लोग क्या होगा ना कैंसिल अच्छा तो ये पता है कि मैं डिफरेंस ये कुल क्या सेट डिफरेंस कितना सेट है 7 2 5 6 2 5 5 2 3 डिवाइड बाय टोटल कितना है 7 9 6 7 5 7 इनटू प्रॉफिट नंबर कितनी है जी 3 3 4 0 ऑप्शन
9690 rupees. Next question was here. From the interview. तो सब लोगों ने 34 50 तो 50 से ये कमी रही है आंसर तो कमी रही है कि ऐसे होना है सर ना ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर तब प्रश्न प्रश्न से टाइप में बचे 25% ऑफ द एम्प्लॉइज इन ऑर्गेनाइजेशन सी आर के ऑर्गेनाइजेशन सी के कितने प्रश्न होते हैं 19% होते हैं 19% कहां रहते हैं ना 6400 आगे की कितने प्रश्न फीमेल रहे हो 25% पहले पता है कि मेल कितने प्रश्न आते हैं गैर तमाम कितना हो 25% तमाम कितना हो गया तो कैलकुलेशन कर दो कैलकुलेशन करे आंसर आसो ऑप्शन बी आंसर हो जी 912 अब मैं सॉल्व करबा सेम टाइप में ही अछि हला अब तो मैंने कर दो जी डिफरेंस बिटवीन द टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉइज इन ऑर्गेनाइजेशन एबीसी टुगेदर एबीसी मिसे दिन ए बी सी मिसिंग लगे देख लो 19.30 से 30.17 नंबर ये गेला 57% टोटल and the total number of employees in the organization BEF BEF and we send you the total number 36.35
ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ଆମର ଗୋଟେ ଅଛି କେତେ ଏବେ ନା 130 ଆଉ ଗୋଟେ ଅଛି କେତେ ନା 130 ତ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ତମକୁ ଏଠି ପଚାରିଛି କ'ଣ ନା କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ୱାନ୍ ଏଇ ଜାଗାରେ ତମକୁ ଦେଇଛି କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଟୁ ରେ ଦେଖ ଫାଷ୍ଟ ୱାଜ୍ ଦି ଅରିଜିନାଲ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଅଫ୍ ୱାଟର ଇନ୍ ଦି କ୍ଲାସ୍ ଟୋଟାଲ ଫାଷ୍ଟ କେତେ ଥିଲା ବୋଲି କହୁଛି କ୍ଲାସ୍ ଟୁ ର ୱାଟର ଥିଲା ଏକ୍ସ ଥିଲା ତ ଏଇ କେତେ ଅଛି 130 ତାମାନେ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଟୁ ର ଯୋଉ ଆନ୍ସରଟା ଅଛି ଇ ଆମର ପାଖରେ କେତେ ଅଛି ନା 130 ଅଛି ଏବେ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ୱାନ୍ ଦେଖ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ୱାନ୍ ରେ ସେ କ'ଣ କହିଛି ନା ଏବେ ହାଉ ମେନି ଲିଟର୍ସ ଅଫ୍ ଦି ମିକ୍ସଚର୍ ସୁଡ୍ ବି ଇ ଆମର ପାଖରେ କେତେ ଅଛି 130 ଅଛି କ୍ଲିୟର তাই আম পাখে প্রথম ক্লাস 130 আমি কই আমি সেটি 10 বাহার কর দিছি তারপর আমি সেটি মিল কত মিশে 30 তাই আম পাখে এবে অছি কত 1300 এবে এই যে 1300 অছি এখানে কোন অছি আমি মিল করছি দাও 1300 অছি দাও 1300 এর আমরা কোন অছি মিল করছি দাও সো ওয়াটার বর্তমান সে কোন বলছি আমার ছিল কত 130 ছিল তারপর আমরা কোন বলছি 10 এর ভিতরে কোন কোন বলছি মিক্সচারটা বাহার করছি তারপর আমার প্রথমে ছিল কত 130 লিটার ওয়াটার ছিল 10 লিটার ওয়াটার তো বাহার করব তো ওয়াটার কত কত হলো 120 তারপর তো কোন হলো মিল মিশে 30 তারপর মিল করছে 30 তাহলে ছিল 1300 মিল কে লাগে তো 30 ওয়াটার সে প্লাস কে লাগে তে 120 এটি বলতে কি হলো এবে সে কোন বলছি হাউ মেনি লিটার অফ মিক্সচার সুড বি রিপ্লেস এটা বলছি এই যে তোমরা কত মিক্সচার রিপ্লেস করতে হবে কাটা সে তো 10 লিটার অফ মিল সে কিছু মিক্সচার বাহার করে দাও তাহলে 10 লিটার মিল কত পড়বে সো দ্যাট কনসেন্ট্রেশন অফ ওয়াটার ইন দি মিক্সচার উইল বিকাম 60% তাহলে এটা সে বলছি তোমরা কাছে কত পার্সেন্ট লিকুইড ওয়াটারটা না 60% ওকে তো ধরে নিলাম কত আছে কত আছে কত লিটার আমি রিপ্লেস করে আমি জানি না কি সহজ হবে কি ভ্যালু না পাবো আচ্ছা তাহলে আমি কম করে 10 লিটার মিল তখন কত নিয়ে গেলাম প্রথম প্রথম মিক্সচার কি হচ্ছে তাহলে কত মানে 160 মাইনাস ক্লিয়ার হলো এবে সে কম বলছে আমার কাছে ওয়াটার কত পার্সেন্ট আছে মিক্সচার না 60% কোন কত কত টোটাল কত ছিলা কি 1300 টোটাল ছিলা কত 1300 ওয়াটার ছিলা কত আমার 120 তার মানে কোন কত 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 আছে 1200 টোটাল কত ওয়াই লিটার তো রিপ্লেস করে উজ আমি ওয়াই লিটার এই ওয়াটারটা কত পড়ে আসে 1200 কত কত ওয়াটার ছিলা কত 130 ওয়াটার এত কত বাহার করব আর ওয়াটার অন্য কত না 130 মাইনাস 1200 কত কোন কত ওয়াটার কনসেন্ট দেখি কেমন 60% হবে 60% হবে কি দাঁড়া ये जितनी होती है हम सभी पूरी माइनस ये इधर नंबर देते हैं ना 2y बाय क्लियर है इक्वेशन कैसे ए इक्वेशन को ना सॉल्व कर दो तो y का रूट और प्लस हो जाएगा तो क्वांटिटी 1 का आंसर प्लस ए को ये क्वांटिटी 2 का आंसर प्लस ए प्लीज और हमारा आंसर हो गया क्वांटिटी 1 लेस देन क्वांटिटी 1 का क्वांटिटी 2 ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन का सर रिमाइंड कीजिए ই গুটে কাম করে আপনি কেটে নিচ্ছি এক্স দিন হচ্ছে কিউ গুটে কাম করে আপনি কেটে নিচ্ছি টি এক্স দিন হচ্ছে সে কোন বলছি বোথ অফ দ্যাট ওয়ার্ক টুগেদার হাফ অফ দি ওয়ার্ক টু লেটার দস তাহলে হাফ কাম দি দস টু লেটার পুরো কাম কেটে নিবে টু লেটার আচ্ছা পি আর টু মিসি কেটে নিবে তাহলে এক্স টাইম এক্স প্লাস ওয়ান ফর্মুলা লাগিয়ে দিই এক্স ইনটু 3x ডিভাইড বাই কত হয়ে গেল 4x ইকুয়াল টু কত হলো এরপর দিলে মানে এক্স ইকুয়াল টু কত হয়ে গেল না 80 বাই 3 মানে 26 পয়েন্ট সামথিং আছে তাহলে কোয়ান্টিটি
111.5 ଏଲାକା ପାଞ୍ଚର ପ୍ଲାନ କର ଦଉ ପାଞ୍ଚ ଦିନ ପାଞ୍ଚ ମତ ପ୍ରତିଶତ ପାଞ୍ଚ ଦୁଇ ପାଞ୍ଚ ଦିନ ଦଶ ଦୁଇଟା ଶହେ ବାର ଏଥିରେ ତମର କେତେ
पांच वर्ष तक तले वर्तमान से भी नहीं हुई है ना पांच ही ये लैब को सॉल्व कर लाम का हल नहीं मिलेगा फाइव इयर्स तो तुम फाइव इयर्स हो हमारे स्टेटमेंट वन हाउ वी कुड मिसिबिलिटी हम लग सकते हैं पर आंसर ये होगा ना ऑप्शन बी दी डेटा इन द ऑल स्टेटमेंट वन एंड टू टुगेदर इज नेसेसरी ट्रू आंसर दी क्वेश्चन तब ये रहा सिंपलीफिकेशन तो सिंपलीफिकेशन तुम्हें करेंगे तुम्हें आंसर पर जो सिंपलीफिकेशन का तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग समझा सेंस से ला आपको उसमें बता दीजिए तो माइनस थ्री टू टू फिफ्टी टू फिफ्टी टू रहा आंसर हो जी ऑप्शन सी 21 53 53 रहा आंसर हो जी ऑप्शन बी 86 डबल हमेशा सत्य संख्या से थ्री बोर्ड क्वेश्चन ग्रुप के जी पर कौन से डाटा वाला पर एप्रोच सपोर्ट करी के दिस मतलब क्वेश्चन से कि नहीं क्वेश्चन के डाटा वाला पर एप्रोच सपोर्ट करी के दिया है तो क्वेश्चन में कौन दिस जैसे कि पूरे फीचर्स दिए हैं टोटल नंबर ऑफ ऑटोस दिए हैं परसेंटेज ऑफ वैलिड बोर्ड दिए हैं रेशियो ऑफ वैलिड बोर्ड ऑफ मेल और फीमेल वैलिड बोर्ड का मेल और फीमेल रेशियो दिए हैं एकदम कौन दिस कि एवरेज नंबर ऑफ वैलिड बोर्ड इन फीचर्स ए बी सी इन 750 तो बाकी जो डिफरेंस ऑफ द वैलिड बोर्ड ऑफ मेल एंड फीमेल इन विलेज के कौन बराबर है एवरेज दिस कहां वैलिड बोर्ड कहां ए बी बी ए बी और बी और वैलिड बोर्ड एवरेज दिस कितने दिया है 750 तामाने टोटल सम में दिया हुआ 750 इनटू कितने ये वाला भर के 750 इनटू ये वाला 3 और कितने रहा 3 में 16 कितना का मतलब पर इसका 250 टोटल निकला कितना 250 वैलिड बोर्ड का है ए बी और बी और वैलिड बोर्ड निकला कितना हमारा ना 250 तबर को देखिए तो बाकी जो डिफरेंस ऑफ वैलिड बोर्ड और बी और मेल और फीमेल और अच्छा देखो ये देखो बी का डाटा हमारा क्या होता है बी का डाटा होता है 1000 तार को वैलिड का होता है 48% तो 1000 का जो 48% वैलिड है तो वैलिड का ऐसे में 400 तो बी का ही वाला 400 बी क्वेश्चन क्वेश्चन भी 1500 वैलिड का होता है 40% और वैलिड का ऐसे में 40% है 600 और एरिया मिसिंग कितने है 1080 टोटल बचे कितने 2250 सुनो 1587 ये ला ए के ये ला के अब ये और फिर कितने के ला 1100 ये और फिर कितने ला 1100 क्वेश्चन कौन पूछे थे डिफरेंस ऑफ वैलिड बोर्ड ऑफ मेल और फीमेल तो मेल और फीमेल वैलिड बोर्ड के पास ए और मेल और फीमेल का रेशियो कितना है फिर 56 मेल और फीमेल का रेशियो कितना है तो डिफरेंस कौन है डिफरेंस ला ए बाय टोटल ला 9 ये ला 1100 ये 1100 हमने कितने के ला दिया 100 If the ratio of valid bond of villain C and D together in 3:2 respectively, ratio of valid bond of villain C and D, C or D, as D of valid character is 40%. 1540% মানে কত হলো 600 যে রেশিও কত হইছে 3:2 যে যে তিনিং গলা যে তিনিং গলা তিনিং কত 600 মানে তিনিং কত দিত 900 তিনিং গলা আমি আর ভেল কত হলো 960% 960% মানে ইয়া কত হইছে 540 এটা দিব 540 এর কত হইছে 40% অফ 600 মানে ইয়া কত হইছে আমরা 240 এর তারপর কোন দিছে then valid force of female in village c was 5:7 मतलब 5:7 में ये जगह फीमेल के पास थी फीमेल के पास 7 बाय 12 क्योंकि ये कितना है 900 तो ये कितना है 12 c में कौन देखे 5% valid force of females in village c तो फिलेट सीरो फीमेल बचे तो 7/12 इनटू ये लगे तो 900 कौन देखो 12 से 12 से 84 होते 660 और 560 और 5 3 5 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
ଏଇଟା ପଚାରିଛି କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ଅଧିକା ତା ପାଖରୁ ହେଲି ଫୋର ଅଫ ମେଲ ଇନ ଭିଲେଜ ଦିର ମେଲ ଦିର ମେଲ ଆମେ କେତେ ଜାଣିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ା ତମେ ଦେଖ ଇଭେନ ଦେ ହେଲି ଫୋର ଅଫ ଫିମେଲ ଇନ ଭିଲେଜ ଦି ହେଲି ଫୋର ଅଫ ଫିମେଲ ଇନ ଭିଲେଜ ଦି 50% ମୋର ଦେନ ଦାଟ ଅଫ ମେଲ ଇନ ଭିଲେଜ ଦି ତାମାନେ ମେଲ ଆଉ ଫିମେଲ ର ଯୋଉ ରେସିଓ ଅଛି ହେଲି ଫୋର ଅଫ କେତେ ହବ 6 आरंभ में किसी मेल अच्छा नहीं लगता किसी फीमेल अच्छा दिए तो ऐसे कोई चीज फीमेल का हो जी मेल का तो 50% होती है फीमेल का मेल का तो 50% होती है ये भी सही है ये लग रहा है जैसे में तो है पुरुष को कि दो तीन पांच पांच वाले पांच को 600 वाले ये तो कहते हैं सही को ये अब तो कौन था फीमेल फीमेल माने कितने ही हो 360 तो ये रहा 350 को नहीं ये नंबर कितना सही रहा in the difference of valid vote of male and female of village E. Difference is karo na valid vote kar male and female of village E. Difference of valid vote of male and valid vote of male and village E equals 5. Difference kya hai sir to do it mat please ye sab bata to hum ek ko kehte hain 125 mein male ke liye 125 into 5 yani 625 और फिनल में था 125 इनटू 3 7 into 5, 0.3 minus 5, 30.
তারপরে হলো 7 3 14 হলো 1 3 5 7 সুতরাং প্রাইম নাম্বার 2 তারপর 3 তারপর 5 তারপর এটা হলো 7 7 এর 50 50 এর 7 এর এটা হলো 45 তারপর এটা হলো 9 7 9 63 2 3 5 7 করে প্রাইম নাম্বার কি 11 তারপর 63 63 হয়ে গেল এটা হলো 50 তারপর হলো 7 3 7 9 11 এই কত হবে 13 সবসবের 10 করে 66 12 7 বলে 5 11 5 বলে 6 65 এটি কোন এর পরে বড় দিলে 8 7 বলে 8 14 5 বলে 9 বলে তাহলে এটি কোন হিসাবে 13 ইনটু 8 তারপর 13 ইনটু 3 39 তারপর 13 ইনটু 5 65 তারপর কোন 13 ইনটু 7 এটা হবে 1 3 5 7 তারপর কোন হবে তাহলে 13 হবে 6 17 মাইনাস প্লাস মাইনাস প্লাস
Thank you.
I
Tell me what you want to do. Tell me what you want to do. What are you going to do? What are you going to do? Live chat. Live chat. Sound good. Sound immediately f of f. Then a is given f of f.
तो देखना तो देखिए ए इज की एफ ऑफ एफ बट एफ का ऊपर एक कौन सी जगह से रही पाए देन से देखिए थ्री बॉक्स आप की बिटवीन ए एंड एन से कुछ थ्री बॉक्स था का मटेरियल रही पे ए या एन मटेरियल ओके देन आस सम व्हिच इज गिव्ड समवेयर एफ ऑफ व्हिच इज गिव्ड समवेयर एफ ऑफ बिटवीन द समवेयर बिटवीन के एंड बी दैट इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ दिस क्वेश्चन ए का ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्वेश्चन कौन देखना तो से देखिए which is gives somewhere between k and n the which the ka mai lagi chi which the n mai lagi se kuch n kaha ka majhe rahi ba samana rahi ba ta mane k aur b majhe ko uti rahi ba k b majhe ko uti bhi n rahi pa rahe clear k aur b majhe ko uti ke n rahi pa then the u is give immediately below p then u ta ko uti rahi ba just below p le rahi ba the three boxes give between n and p then se kuch n aur b majhe kitna box rahi ba tin ta box rahi then as we are going to see b is kept below u then b da code rahi ko below u rahi ko clear dekhna to below u mo likh dete then below u era mat dai do then pa as we are going to see only one box between f and n se ko only one box between f and n then h f is being f of n the f da code rahi ko n upar rahi the number of box kept f of s the same as the number given below b se ko chi ki s upar ko jati rahi b and b na talu ko jati rahi par achi then the only one box is kept between b and p se ko chi b aur p majhe gote box rahi ba clear dekhna se ko chi only one box is kept between b and p the b aur p majhe gote hi box rahi chi ta mane emane bhi immediately rahi ba ta emane bhi immediately clear kiti data tamara confirm ba deti data into se equal into mu likhi dechi एबे आसियां तो ए डाटा नाम में बाहर करे का नाम पर देखने बाहर करे बा से इतना ए अब ए समझे ना बटे जा सो एको एफ रो गुरु को ए रहेगा देन से इतना के रो जस्ट तो लोग देखने तो एम रहेगा तब तब कोई बात नहीं बा के आउट सर एफ आई नाम से तो बटे जा सो जी तो ए भी जा रहा के बस को बोली बिकॉज ऑफ काइंड ऑफ केयर तो लोग जस्ट एम जी अब एफ रो गुरु ए रहेगा तो एफ रो गुरु को ए रहेगा क्लियर देन से कंडीशन देखिए मैं नेक्स्ट कंडीशन देखला n और m मजरे तीनटा लोक रहे तो n और m मजरे जे तीनटा लोक देखिनो तो n और m मजरे गोटे लोक से हो छि के देन f और m मजरे कोनसे भी पर्सन नाम दी बट f और m मजरे तीनटा लोक रहे तेरे पेकन तो f सॉरी a और m मजरे केतरा लोक केते तक कंफर्म हो छि दीटा तो आउ टू टेक टू प्लेस करे तो तीनटा आ गेले अपन ये मार्च करे देली ये तीनटा कंडीशन को मार्च करे देली गोटे लिख देली ए गोटे गैप छोड़ के एफ देन ता पर के देन ता पर सी को एन क्लियर देन अस हम एपर लिख दे जी पी यू बी कंफर्म देन अस हम से कहला पी और एम मतलब तीनटा गैप रहे देन पी और एम मतलब तीनटा गैप माना तीनटा गैप दे के पर एन को के कंफर्म ले लो यदि की डाटा बा एको मार्च करे देली ए डाटा से मार्च करे तो एबे को अप्लाई कर अप्लाई करने पर हमें स्टार्टिंग में लिखवा लिखवा ए होता छाने के लिखना तो एफ आप लोग लिखना तो के आप लोग लिखना तो ए आप लोग ऐसे देखिए लिखना तो पी बी करता जो देखना तो बी तोड़ा तो कहते नहीं यू नहीं करी पी नहीं करी ओके जब घोटे दिन का दिन का छाने करेंगे घोटे दिन का दिन का छाने ले ए डी वंस का था एम बट होने तो सच्ची में हमें कौन करेगा ए डी पी को इरेस करें तो बार पी बार पी क्यों ऐसा उभर पड़ेगा तो पी ए डी पकड़ दो यू ए डी पकड़ दो बी ए डी पकड़ देखना तो ए दो तीन छड़ी ए डी एम हो गई पर ये कंडीशन डा ब्रेक ही जाओ जी एस लो ऊपर के तीन बी ना तोड़ के सकती ये कंडीशन ब्रेक ही जाओ तो सच्ची में हम कंफर्म है ले ए एफ ऑफ एक एफ की पॉसिबल पर ना नहीं तार ए कोट बस में तार ए को हम एस सेकंड पोजीशन ले बस ए को जब सेकंड पोजीशन ले बस तो जी बोलते छाड़ के एफ नहीं करते एफ तोड़ को के एफ तोड़ को एन ये कंफर्म अच्छा ने पी यू बी तो पी और एम अच्छे ने तीन ना लोगों एस ऊपर को जब की बी तोड़ के सकती ये फाइनल नहीं बना रहा क्लियर कंफर्म लेकिन हम तो जब हम क्लियरली जब डाटा जब मेंशन करिवा देन इजीली हम सॉल्व करिवा लेकिन हम अगर डाटा पूरा क्लियर लिख ली देन नहीं ले डाटा डाटा को मर्ज करे के गोटे डाटा बाहर करे जी ए डाटा को मर्ज करे के गोटे डाटा बाहर करे देन हम इजीली तो अप्लाई करके फाइंड आउट कर देवा देन क्वेश्चन आ सब देखा कौन दे छी व्हिच बॉक्स इज गिव्ड इमीडिएटली बिलो ए द ए तो लोग क्लियर अच्छी लेकिन हम तो ए द आंसर इज ए द 66 आंसर विल बी बाहर ले ए करके The next condition passes. So, देखना से कौन देखेगा? Next question passes. Next question में से देखिए लेकिन अब दूसरे को उचित है। How many box are kept between S and B? से कुछ S और B मचे कितने जोड़ना होता है? एक और दो ही तीन चार पांच छह सात तो seven box में वो अच्छी option है D.
The next question which are the 68. The question number 68 from the EG. Which box is kept at the top? The top will be S. The top will be S, right? Clear? Then the next challenge is 69. Which bar desk is kept immediately below S? So below S to keep at the A, the answer is C. Then go for the next question 70. Which box is kept between N and P? Then N and P must have question the no one. They can do option is bar yala A, but if no box is between N and P. Clear? Tamara bar yala 66 to 70 question solve yala. Go for the next question. The question number kitha the 71. Last year the question number 71. 71 लेकिन हम कहते हैं इससे data sufficiency question तो easily solve होगा। तो देखिए लेकिन हम तो 8 person P Q R S T U V and W are sitting here on a circular table facing towards the center. Then all are facing center. The condition 1 by neighborly to the circle. Condition 2 by neighborly to the circle. कितने जना लोग को थे 8 person तो नीचे वाला तो 8 person right person थे ना all are sitting face sorry facing center तो facing का वजह तो center. देर आसन तो नेक्स्ट काम आपको जीबा फर्स्ट कंडीशन बुझबा तबे द क्वेश्चन से बचा छी हु इज फेसिंग बी जैसे कुछ बी को के फेस कर छी द कंडीशन वन को चालू की सॉरी क्यू इज स्टार्टिंग सेकंड टू द लेफ्ट ऑफ यू माने यू एटी पकन को सेकंड टू द लेफ्ट माने फर्स्ट लेफ्ट सेकंड लेफ्ट आसी करला क्यू देर आसन तो एंड इज स्टार्टिंग सेकंड टू द राइट ऑफ टी के क्यू देन क्यू इज स्टार्टिंग सेकंड टू द राइट ऑफ डी 2% sit between P and R. Say, which is 2% sit between P and R. Who is standing adjacent to you? Now, the kind of the same coach, who is standing means R is standing adjacent to you. Now, when R is equal to the A, you should get put a P, A, you should get put a P, can be applied by Marie. Now, here, what a condition of a certain approach. But yeah, otherwise, the MVP is going to be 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 going to गोटे गोटे दिका छड़ी के पड़ा हबनी एपड़े देखिनो गोटे दिका छड़ी के पड़ा हबन त आर के भी ए साइड पे बसे पाले को नाही आर के भी एपड़े बसे पाले को नाही आछे से ला जहां भी बसे पर यू वाला लाइक टू बसे देयर आर सिग्नल टू नाइदर यू नॉट यू स्टैंडिंग एडजेसेंट टू एस ना क्यू ना यू के भी एडजेसेंट है एस ना तले एस एथि बसे को नी एस एथि बस को तले एस एथि बसला क्लियर कंफर्म त देखिनो तो एबे हम पाखरे ऑप्शन भीतर है कि एक क्वेश्चन बी डब्ल्यू तो बी डब्ल्यू आइदर ना नहीं बस में बी डब्ल्यू आइदर ना नहीं बस में कंफर्म तो ये कंफर्म क्यू कंफर्म आर कंफर्म यू कंफर्म बी कंफर्म एस भी कंफर्म पी भी कंफर्म ये सब कंफर्म हो जाता है बी यू से माने कौन एक बस में ऑपोजिट टू ईच अदर एक बस में देन हमें कही पारे बात कि बी रा ऑपोजिट सब वाला यू रहेगा बोली सॉरी बी रा ऑपोजिट सब वाला डब्ल्यू रहेगा बोली कहना बी डब्ल्यू ऑपोजिट टू ईच अदर तो हमें बी रा ऑपोजिट किया रहेगा सबरे डब्ल्यू राइट होगा देन आंसर इज फर्स्ट वन ऑफ आर एच देन सेकंड वन का सोल्व करेंगे देन तो सेकंड वन देन द सेकंड वन आंसर चाहिए कि 2 पर्सन आर स्टैंडिंग बिटवीन क्यू एंड आर से कोई 2 पर्सन स्टैंडिंग बिटवीन क्यू सॉरी पी एंड आर देन से कोई 2 पर्सन स्टैंडिंग बिटवीन पी एंड आर देन पी एंड आर इन द डीना ग्रुप करे तो डीना ग्रुप में नहीं देन नहीं जो हु इज स्टैंडिंग थर्ड टू द राइट ऑफ पी तो हमें आर इज स्टैंडिंग थर्ड टू द राइट ऑफ पी एंड टी जो भी एडी को कई बार कथा थिला देन जे बार का मले छ किंतु एडी के बस करे कर फर्स्ट सेकंड थर्ड होला का एडी आर होला का बट एडी आर छ तो ये कंडीशन के बे भी एंटिटी को छ तो मे भी हमें आर पी को अल्टरनेट करी को के दे परिवार तो ए पर के तो आर ए पर के तो आर पी देन आर इज द थर्ड टू द राइट ऑफ पी और ए पर को का पी द फर्स्ट सेकंड थर्ड राइट वाले क्लियर देन जे डब्ल्यू इज स्टार्टिंग एडजेसेंट टू बोथ पी एंड यू तो P and U रहा W बार का adjacent करी P and U रहा W बार का adjacent करी देखिए ना W से भी ना adjacent ओके देन हमें W का कौन मंचले पके बार U का ऊपर पके देखिए ना W standing adjacent to both P and U then P and U रहा W बस है then this Q and B are standing adjacent to each other Q and B are standing adjacent to each other देखिए ना तो Q रहा एक और B रहा so standing adjacent to each other तो maybe Q अपने ही पर है B अपने ही पर है alternate क्या सुना रहा देन एपोटे रेस्ट ऑफ पार्ट किया रहे लाओ देखने तो अब काम पे अप्लाई करी पड़ेगा हमें तो बी जाई ची यू जाई ची आर जाई ची पी भी जाई ची एस रहेगा एस एंड हो गया जेदी एडी जेदी क्यू बस सूची देन दारा पोली बी बस सूची पर एडी जेदी क्यू बस सूची दारा पोली डब्ल्यू बस पर सिमिलर एपोटे जेदी बी बस सूची दारा पोली डब्ल्यू बस पर एपोटे जेदी बी बस सूची दारा पोली पी बस तने ये डी का आंसर दो सूची मार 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 को बी भी मार मार के सॉरी मतलब बी रहा ऊपर से डब्ल्यू भी मार मार पी भी बाहर बट ये गोटी आंसर दो चीज का डब्ल्यू बाहर
देन आमे सबै जान छथि डाटा सफिशिएंस रो सबै जे सेकंड आंसर तो छै सही होथि फाइनल आंसर कर आंसर इज बार इज ओनली वन सैटिस्फाई देन ओनली वन सैटिस्फाई अकॉर्डिंग टू द आस्किंग फॉर ऑप्शन इज ए स्टेटमेंट 1 एलन इज सफिशिएंट एंड 2 एलन इज नॉट सफिशिएंट ओके देन आवर फर्स्ट वन आंसर पाउज द सेकंड वन आंसर पाइ गो फॉर द नेक्स्ट वन देन क्वेश्चन नंबर केते आसला देखिनो तो 72 If a family has 6 person, 2 generation of A, B, C, D, E, F, who is father of D? The question is, who is father of D? This is the main important point of this question. D has a father. D is a father. Then ask yourself the first point, the point 1 and the point 2. Say, Koichi, A is sister of B, A is sister of B. Then Koichi, who is mother of F? And B is mother of F. Then as to who is a female, then F is a female. Then as to D is the married brother of F, D is the married brother of F. D now would be married Kanichi. C is a male person, then C is a male person, then C is a male person. It is confusing that we have to mention that D is a father. If we have to mention that, then we have to problem that D बापा अब बा नीरो कोटे बापा अच्छी ये जिस समय तेरे मेंशन नौ एक अंदर तब मैं भी आपने बात कर दी सी इसे मेल पर्सन तो मैं भी सी ये कोटे देखा कौन से भी जाकर देखा है बट ये तो मैं कोई तो अच्छी डी है जो फादर तब मैं डेफिनेटली डी लोग में बापा अच्छी तो से बापा किया मारी वाला यू करी मारे क्या देखिए पर्सन 1 2 3 4 5 6 छह पर्सन को छह पर्सन हमारा फाइनल यही संख्या है ऊपर अच्छा तीन ही तोड़ा अच्छा तीन जेनरेशन में दीटा दीटा जेनरेशन में हमारा बाहर सारी Clear, confirm, then ask them to go for the second question. The second statement. So B is the mother-in-law of E. So coach, B is the mother-in-law of E. Clear? So B is the mother-in-law of E. Now maybe B was entered to confirm coach, but E was entered to confirm A. Who is the sister-in-law of F? Then A to confirm A of Jikana E. Who is the sister-in-law of F? Then E is the sister-in-law of F. Then F from Y to E by H. F is the unmarried female. Yes, F is the unmarried female. A is the unmarried aunt of D. That D is the aunt of A. A has the unmarried girl. So maybe A paper book up, or maybe the papa side to me, or the papa side to me. That means, so we chahi let the father side to me name paper, so we chahi let the father side to me name paper. Clear, Achi? Then go for the next. Then the next is the Ashtu Chanti. Then I'm Ashtu Chanti. Yes, aunt of A, then D. A एपर्ड में तो A एपर्ड में चढ़ेगा। Then ऐसे अब E is have no sibling। से कुछ E ना, कौन से sibling ना? Okay। Then the same question condition, then C को भी अब apply करेंगे, then C ऊपर ही पके तो बाय। Because of A no लिखा है जी, D as a father। और D जब D के बाहर जी तो definitely तार उन्हें आप तो वही कह रहे हो। तो थोड़े तीन का person final है जी, ऊपर तीन का person final करने का कोई नहीं। अब condition में लिखी जी E no sibling, E ना कोई sibling ना। कंफर्म देन चली जाऊं तो इधर फाइनल नहीं रहा देन आंसर ए तो भी तो अच्छी दूसरी भी तो अच्छी देन आंसर बाहर जाना तो कौन तो इन बाहर जाना तो आइडर हो बिकॉज ऑफ ये भी आंसर दे पा अच्छी ये भी आंसर दे पा अच्छी एट पिला मन अगर बहुत सारा कंफ्यूजन था डाटा सब सेंस में यदि डाटा का आंसर दो चुने तो मैक्सिमम बिना काम करन के बहुत मारी देबे बट एट केबे भी बहुत मारी पानी बहुत केते बड़ा आंसर देता है तुम्हारा फर्स्ट वन इंडिविजुअल आंसर दे पा नहीं बाय डिफॉल्ट सेकंड वन भी इंडिविजुअल आंसर दे पा नहीं देन तमे जाय के आसी तो काम आपको को मर्ज करे यदि मर्ज करे के यदि आंसर से माने दो शक्ति देन गो फॉर द बोथ अदरवाइज गो फॉर द नाइदर ना क्लियर और यदि इंडिविजुअल दी नाम है दो शक्ति आंसर इंडिविजुअल दी नाम का यदि आंसर दे दीजिए ऑप्शन दी देन गो फॉर पण आइदर ओके क्लियर अच्छी देन जाना तो नेक्स्ट जो नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ जाता हम बात करें 73 Yeah, the 73 is like, you know, 7 people A, B, C, D, E, F, and G was seated in a linear row facing the north. Say, go facing north, question, get the option, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay? Jal, all north facing, go put option, all are facing, option, in north. Confirm, then ask them to say, come each. D was seated at one of the end, find the number of people seated to the right of E, okay? से कुछ डी कौन से उनके एंड रहा बस ना तो तो पॉसिबिलिटी विल बी मैं भी अपने बस ना तो सेम कंडीशन पे आओ तो नहीं जीवा तत्त्व परसों को 1 2 3 4 5 6 7 तो मैं भी डी अपने बस ना तो सेकंड कंडीशन पे आए तो सेम 1 2 3 4 5 6 या तो
मेन रीडिंग है पढ़ा पसंद आ रहा है तो कंडीशन टू रे भी नहीं जाए पहले 1 2 3 4 5 6 7 बट डी पे कोई पसंद और डी बड़े एंडर बोले दे दीच पर को एंडर पसंद आ रहा किसी इनफॉरमेशन का गारंटी किसी हमारे सामने आ रहा है नहीं ओके क्लियर कंफर्म तो चार अंदर की बात नेक्स्ट कंडीशन पर तो कंडीशन में हमारे मान लिया सर तो थ्री पीपल सी पीपल एफ एंड बी से को थ्री पर्सन पर्सन के तार उधर एफ और बी उधर तीन जोड़ बसे ई वाज सीटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सी तो ई वाज सीटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सी एंड सेकंड टू द राइट ऑफ एफ एंड सेकंड टू द राइट ऑफ एफ द सेकंड टू द राइट ऑफ एफ माने ई 8 वाज प्लस सी 8 वाज क्लियर ए जी का बेटा मोच कर देते हैं इतनी पाई ये कितने जन गोटे 2 3 4 5 ये पांच जन अच्छे थे पड़े थे कितने जन 6 जन अपन गोटे दे दे जी वाज सीटेड टू द लेफ्ट ऑफ बी द जी वाज सीटेड टू द लेफ्ट ऑफ बी ओके द जी कोड वाज द लेफ्ट ऑफ बस बट कितने लेफ्ट बस से कंडीशन आप पकड़ अच्छी कि ना से कंडीशन आप पकड़ रहे तो सेदि में हम अप्लाई कर परवा एमी दे देखी कर दो हम आसी परवा एफ बी भीतर तीन जन थिले एफ और बी मध्ये तीन जन थिले ई वाज सिटेड टू द कोटी एफ और सेकंड राइट में देखिए तो ये कंडीशन देखना ई वाज सिटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सी एंड सेकंड टू द राइट ऑफ एफ एंड सेकंड टू द राइट ऑफ एफ ओके देन आसे लेफ्ट ऑफ पर्सन ब्रेक अच्छी देन आसे जी वाज सिटेड टू द लेफ्ट ऑफ बी जी वाज सिटेड टू द लेफ्ट ऑफ बी मेबी जी पर बस पर मेबी जी पर तो जी कौन से भी जगह पर बस पर तार गेरे टाइम देख पाए मैंने जी एपोर्ट पे आसे माने जी अल्टरनेट ही बस करते ने एपोर्ट देखना तो ई और राइट कितने नंबर बस ने ई और राइट तीन नंबर बस तो एपोर्ट जो दुई बस थी एपोर्ट तीन बस छ ता माने मल्टीपल आंसर से ते ना रिपोर्ट दुई देला को को तीन ही लछ तो सेति में ए डाटा को ब्रेक कर दो तो एक नंबर के पे सैटिस्फाई इक्वल ने देन गो फॉर द सेकंड वन देन दे जी सी वाज सिटेड इन द मिडिल ऑफ द रो से को जी सी जोड़ा बस को मिडिल ऑफ द रो देन बोथ कंडीशन ऑफ कमांड सी इज द मिडिल ऑफ द रो जी वाज सिटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ई तो जी कोड बस पर देखना तो जी वाज सिटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ई ओके तो देखो ए वाज सिटेड एट द राइट ऑफ एफ से कुछ ए कोड बस पर राइट ऑफ एफ बस सी वो हु वाज सिटेड टू द लेफ्ट ऑफ सी एंड हु वाज सिटेड दैट मींस एफ वाज सिटेड टू द लेफ्ट ऑफ सी ओके तो एफ कोड बस पर लेफ्ट ऑफ सी बस पर और ए एफ एट बस से जन तो देन अपन जन तो ए एफ अपन बस से जन then ई और राइट टू ए बस पर लिखना तो ई और राइट टू जी बस पर से कुछ then ई एफ की बस की मे बी जी एफ की बस पर मे बी ई एम और बस की जी एफ की बस पर द सेम कंडीशन में एटी भी क्रिएट हो छ तो ये भी इंफॉर्मेशन दे ही पा रहा ना then both आर ब्रेक द फर्स्ट वन भी ब्रेक है ना द सेकंड वन भी ब्रेक है ना then go for the चलो दो then तो चलो तो आप को की बात द सेकंड वन की बात है तो फर्स्ट वन भी ब्रेक करा तो सेकंड वन भी ब्रेक करा देन अगर दीदा को मॉच करे कि गोटे ही डाटा नहीं की सॉल्व करे तो बा सात जना लोग पकिले ओके 4 देन 7 क्लियर देन एबे दीदा कंडीशन नंबर डी को नहीं जा मार कुछ इतना इंफॉर्मेशन कंफर्म है नहीं सत्य में दीदा तो एबे ए डाटा को नहीं कर सी वाज सिटेड इन द मिडिल द सी वाज सिटेड इन द मिडिल सी वाज सिटेड इन द मिडिल डी इज द एंड डी इज द एंड ओके डी गोटे एंड नहीं कर कच्ची थ्री पीपल सिट बिटवीन एफ एंड बी से कुछ एफ बी मजरे तीन जन बस में देन से का ई वाज सिटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सी ई वाज सिटेड टू इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सी दे एंड सेकंड टू द राइट ऑफ एफ एंड सेकंड टू द राइट ऑफ एफ यदि डाटा कंफर्म हो गया क्लियर केबे डाटा बने के हम अप्लाई कर रहा जी वाज सिटेड टू द लेफ्ट ऑफ बी ओके जी वाज सिटेड टू द लेफ्ट ऑफ बी ये डाटा रहेगा केबे हम फाइनल करेबा अच्छे देखना तो एबे एडी ए डाटा से दे डाटा को मर्ज करे तो जी वाज सिटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ई जी वाज सिटेड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ई मर्ज करे देनी देन आसे बेटा को के तब 1 2 3 4 5 एबे एकर को डी अप्लाई करे से एकदम जी मेन पॉइंट आमा देन एपडे जदी बी पके बी एपडे जदी बी पके बी देन हबो की देखिन न तो सॉल्व एपडे जदी बी पके हबो की कर सी हम लेडी कंफर्म हो
सी हमारा एटी कंफर्म है जी ता माने तो एटी नहीं चला तो बी एटी नहीं चला तो ई एटी नहीं चला तो जी बट अपन एफ ओके पर माने कि ऑलरेडी डी वर्स जी का ब्रेक कर दो ये पर ऐसा तो बी ये पर नहीं चला तो ई ये पर जी ये पर एफ ये पर जो भी पर्सन रहेगा देखना हमारा ए रहेगा ए ये पर कंफर्म एफ एस को जी राइट ऑफ ई के तरफ से राइट ऑफ ई 4 दीटा का मॉड्स का लेंस आना उचित है मारा डेटा को मॉड्स का लेंस आना उचित देन भाग कर देना कहते कर कि ई बाय भाग कर ओके चलो हम जी बात नेक्स्ट या द पजल से कोई छी रे पर्सन आर सिटिंग अराउंड अ सर्कुलर टेबल एंड फेसिंग द देखिए कि सम ऑफ द फेसिंग द इनवर्ड्स एंड सम ऑफ द फेसिंग आर आउटवर्ड्स से कहते जन देख लेना आठ जना लोक दिले किछ जना इनवर्ड्स अनिचन दि किछ जना आउटवर्ड्स अनिचन पर कहते जना इनवर्ड्स कहते जना आउटवर्ड्स तार कंडीशन नाम पकरे कि गिवन है सेटिफाई से कंडीशन नाम है अप्लाई करी माने बट एटी का सन दो नो टू आर पर्सन आर फेसिंग इनवर्ड्स या माने हला बी जना पर्सन जो माने इनवर्ड्स देखते जने से माने के बा एडजेसेंट होवा नहीं दैट डज नॉट मीन दैट कि आउटर जो माने फेस कर जने से माने एडजेसेंट नहीं करे से माने एडजेसेंट नहीं करे बट इनसाइड जो माने देखते जने से माने दुई रो अधिक बस माने बे नहीं सॉरी दुई रो अधिक कर छ एक रो अधिक के बे बस माने बे नहीं से कोई चीज देखन तो नो टू एडजेसेंट पर्सन दी जण वाला कंसेक्यूटिव के बे इनसाइड फेस कर पाली बे नहीं आउटसाइड फेस कर पाली नहीं बट इनसाइड के बे फेस कर पाली बे नहीं क्लियर अछि देन आसा तो कंडीशन लिखना सही आंसर अप्लाई करबा a is second to the left of a okay a is second to the h root plus a is second to the left of a h possible second to the left of a to ye inside aane chi pade ebe eta outside aane ni do then it is h pakad clear then as can they are facing opposite direction a is inside then h outside a is outside then h possible inside to then the next condition was on ni bata kehte ni bata next condition to the immediate neighbor of h are facing outward the immediate neighbor of h facing outwards both are facing outwards then as the second h g is sitting to the immediate left of p and they are facing opposite direction second g is sitting immediate left of p and both are in the opposite direction then the h g is neighbor of a g is neighbor of a mane epade g jodi bose bi p ko bose karbi ni kaina g au p paakha paakhi bose to set me p ko epade apply karantu g ko epade apply karna ki na because of kaina g is the neighbor of a to g bahar ko neighbor hochi p mane ba a ta g epade patan p epade apply karantu simon letter so g epade p epade ebe se kon dekla p la left le dekla to p inside aneba epade kon dekhu p kemiti dekla p la left in the sense hochi p la left in the sense hochi p outside aneba bhitar likho hochi p to p aneba outside because of p la left asla p la left asla then both are opposite direction kaichi then ye jodi inside then ye outside ye jodi outside then asbo ye inside kari jasela the tin data confirm yes confirm ek erase kar ke ya aage chi use hoba na the next data pass on kon dechi f sitting third to the right of c f sitting third to the right of c k is sitting second to the right of b k is sitting second to the right of b boli kaichi and they are facing same direction b and k are facing the same direction dava dechi the immediate neighbor of b is facing at the opposite direction se ko ji b ra jo mane immediate neighbor achanti facing at the opposite direction achanti clear the immediate neighbor of k are facing the same direction the immediate neighbor of k are facing the same direction c and k are facing the same direction c and k are facing the same direction दिए अब कंडीशन जोटा के हमें पर अप्लाई करबा बाय एम अप्लाई कर एबे आसी हम तो हमको देखियो दो हम अगर प्लेस खाली अछि का हम कहबो सी और एफ पे अप्लाई करे पे आउ बी के पे अप्लाई तो बी और के मजे बटे गया तो हमें जे नहीं छबा एटी तरह बी और एटी तरह के नहीं छबा बा अल्टीमेटली एटी बी के एटी जदी के हो जदी देन सी एफ को पकड़े पे हम पकड़ जागा ने तो सेती में हमें कौन करबा बी के को एक ही अप्लाई ना करे कि हमें बी के को को भी अप्लाई करबा बी के को हमें एटी अप्लाई करबा b आपके देखिना तो ऐसे कौन दिखला b का इमीडिएट राइट का बसे बोली के लिखा तो एरो क्वेश्चन मार्क और सूची काई नहीं मुके पड़े b पकेली ना तो देखिना तो एपड़े b ना पकेला रीजन पूछी यदि मु b यदि एपड़े पकेली ना b और राइट में नहीं ये इनसाइड ऑन नहीं नहीं था राइट का के ऐसे तो सिर्फ कंडीशन में दिखला नो टू एडजेसेंट पर्सन आर इन द फेसिंग इनवर्ड्स बट एटी b आपके सॉरी p
पी आर बी इनवर्स ही करोगे तो कंडीशन ब्रेक होगा तो सेफ्टी प्राइम में एटी बी अप्लाई ना करके मैं अप्लाई डायरेक्ट पुट कर देले सॉरी केडा अप्लाई कर देले एटी अप्लाई कर देले बी द राइट विल बी के कंफर्म क्लियर तो सेम सिचुएशन में एटी क्रिएट है जीवो द सेम सिचुएशन एटी जेडी क्रिएट हो तो नहीं पड़े देखना तो इपड़े पकेले बी रो लेफ्ट में यही तो नहीं पड़े पकान तो बी तो बी रो राइट माने ये भी आउटसाइड आने वाला बी रो राइट में बस हम क्रिएट कर क्लियर इपड़े बस बी पकेले तो लेफ्ट में देन सी के पर अप्लाई कर करेगा सी तो सॉरी सी एफ पर अप्लाई कर करेगा ये सब अप्लाई करेगा बट आप कुरकुरे एटा नेचर के रो नेबर टीचर ने सेम रिलेशन के यदि एटा यदि इनसाइड तो ये भी इनसाइड देन के ये यदि इनसाइड तो ये भी इनसाइड है क्या क्या ओके Let's go to the secure same direction. Then secure the same direction. Same direction on the same direction. It is in the C for coach. Then the inverse on the same direction. Kind of the same direction. It is in the C applied. It is in the C applied. It is in the C applied. It is in the inverse. Then KB inverse. But A condition on the same break. If you have to say C applied. If you have to say C applied. Then C applied. Then go D. C applied. Then F applied. This is your final answer. Then C is outside, then K also outside. But what is it? What is the same condition? I am not giving. Say, for example, C right or left? C is the upper, then the proposed is the left way. If C is the upper, then proposed then C is the left way. If C is the right way, then proposed is the right way. So, if I make a condition break, then this is the final answer. Then go for the question. Then question is the second one. Then go for who is sitting second to the right of B? The B is second right, K was which A was which, the answer will be A, the 74, the answer will be A. Then go for the next question, the 75, okay? Then go for the next question is 75. Chalo to likha 75 ka main form kar lunga. The 75 ke liye aapko who is sitting second to the left of C? The C is second left, K was which, lekin ab yadi aapko samajh chuka hai, right hai left hai, the second left, K was which, G was which. Four of the following five are elect in a certain way. Find the odd one out. Find the odd one out and press on the PF. The PF, जो मैंने बोला था देखने को, PF भी जो ना the same direction में बोला था ना, गोटे person क्या बोला था? KG. The KG मजरे भी गोटे क्या बोला था? जो ना the same direction में बोला था. Then HA, HA भी जो ना the opposite direction में बोला था, जो ना key, गोटे person क्या बोला था? बस CG देखने को, CG जो ना the same direction, तो अपन HA are the different because of हमारा ऑपोजिट डायरेक्शन में सोचते हैं अदर आर द सेम डायरेक्शन में सोचते हैं क्लियर अच्छी देन गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन 75 एज मेनी पर्सन आर सिटिंग इन बिटवीन ए एंड एफ टुवर्ड्स द राइट ऑफ एफ टुवर्ड्स द राइट ऑफ एफ ओके एफ फ्रॉम राइट टू द एफ फ्रॉम राइट टू द इसाइड They are facing in the same direction, okay.
ଏଟା ଅପୋଜିଟ୍ ଡିରେକ୍ସନ କହୁଥିଲା ବଟ୍ ଏଟା ଅପୋଜିଟ୍ ନାହାନ୍ତି ଏଟା ସେମ୍ ଡିରେକ୍ସନ ଅଛି ଇନସାଇଡ୍ ଇନସାଇଡ୍ ଇଏ ଦୁଇ ଜଣ ସେମ୍ ଡିରେକ୍ସନ ଇଏ ଦୁଇ ଜଣ ସେମ୍ ଡିରେକ୍ସନ ଅଛନ୍ତି ଆନ୍ସର୍ ଇଜ୍ ବାର ଏଇଟା କରିକି ବି 78 ଇଜ୍ ଆନ୍ସର୍ ଇଜ୍ ବି ଆଣ୍ଡ ଗୋ ଫର୍ ଦ ନେକ୍ସଟ ପଜଲ ଫର୍ ଦ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ତ ପଜଲ ନମ୍ବର କେତେ ଦେଇଛି 79 ଟୁ 81 ଓକେ ଦେନ ଆସି ଯାଆନ୍ତୁ ଦେନ ସେ ଏଠି ଦେଇଛି ଦେଖିବା ଆମେ ଷ୍ଟଡି ଦ ଫଲୋଇଂ ଇନଫର୍ମେସନ କେୟାରଫୁଲି ଓକେ ସେ ଦେଇଛି ଏ ଇଜ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ୱେଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଜି ସେ କହୁଛି ଏ ଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ୱେଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଜି ହୁ ଇଜ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ଟୁ ଦ ନର୍ଥ ଅଫ୍ ଡି ଦେନ ଜି ଇଜ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ଟୁ ଦ ନର୍ଥ ଅଫ୍ ଡି ସେ ଦେନ ଦେଇଛି ଦ ଶର୍ଟେଷ୍ଟ ପସିବଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବିଟୁଇନ ଏ ଆଣ୍ଡ ଜି ଇଜ୍ ଦ ସେମ୍ ଆଜ୍ ଦ ଶର୍ଟେଷ୍ଟ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ପସିବଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବିଟୁଇନ ବି ଆଣ୍ଡ ଜି ତାହେଲେ ଏଇ ଦୁଇଟାର ମିନିଂ ସେମ୍ ଅଛି ଦେନ ତାଙ୍କର କଥା ଏ ଜି ର ଯେତିକି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବି ଜି ର ସେତିକି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ହୁଇଚ୍ ଆର୍ ଇଜ୍ 12 ତାପରେ ଇଏ 12 ରହିବ ଇଏ 12 ରହିବ ଏ ଇଜ୍ 60 ମିଟର ଟୁ ଦ ସାଉଥ ଅଫ୍ ସି A is 16 meter to the south of C, where D is 16 meter to the west of B. D is 16 meter to the west of B. D is 16 meter to the west of B. E is 44 meter to the west of B. It is 44 and it is 28 as it is E. Then the point F is 5 meter to the west of. F as it is 5 meter. Okay. F get as it is F as it is 5 meter. Chalo. What is the possible circuit distance between BC? जैसे कुछ BC का distance क्या है? Possible circuit distance ये इटा मार कुछ। तो इटा देते हमने 8 कर दिया, तो इटा जितनी 12 तो हमने वही पर इटा 12। Then इटा एक अलग 16, then ये एक अलग 12 देखो, ये जितनी 12, ये 12। तो ये 16, ये 12। हमने हमें कोई पर क्या? ये 12, ये 16। हमने 38 का square तो ना 38 का square का root क्या होगा? तो हमने 28 root 2 कर दिया इसको तो कर। Clear? Then चलो हम देखते हैं next question. The next question से देखिए तो कौन दे चाहो बकर दे ची the next question से हम समझ दे ची but इधर shortest possible distance between E and A then E and A का possible distance तो हम देखिए ना इधर जितनी बारा इधर जितनी बारा तो इधर जितनी अंतिम से ना तो इधर में तो सोलह तो इधर जो बारा ये सोलह square बारा में square जितनी बारी हो बारी हो but इधर shortest distance between F C then F C then ये ना सोलह ये ना बारा और फिर सी then E A तो मतलब कहते हैं then ये अगर ऑप्टिक्स का स्क्वायर प्लस एक्स सी का स्क्वायर का रूट का बने चलो तो जी नेक्स्ट क्वेश्चन ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मैं दुकान दे छी दे दे जी सर्टेन नंबर ऑफ पर्सन आर सिटिंग इन द रो फेसिंग टू द नॉर्थ द इंफॉर्मेशन अबाउट ओनली फ्यू ऑफ देम आर नोन सी बोल जो माने जाना छन ताको ही इंफॉर्मेशन दे आओ कार इंफॉर्मेशन से दे तो चलो तो देखिए ना डी वाज सिटेड थर्ड to the left of E. Okay, D was seated third to the left of E. Then the three persons were seated between B and G. So, which B of G was the third one to the left. But G is neighbor of D, but G is neighbor of D. The number of persons seated to the left of D, so which number of persons seated to the left of D is equal to the number of persons right of A. There are three persons were seated between B and A. से कुछ एटा मेजर पॉइंट एटा ही मेजर पॉइंट है कि ना तो 3% वर सेकंड बिटवीन बी एंड ए कैन से कहते ना बी और जी मोस्ट ऑफ द लोग का देन बी और ए मोस्ट ऑफ द कितना लोग का सी वाज टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ए सी वाज टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ ए रियली 2% वर सी बिटवीन सी एंड एफ सो मे बी सी और ए मोस्ट ऑफ द दीटा लोग का क्वेश्चन दि माने तो मे बी द पॉसिबल क्रिएट विल बी सी और एफ एपडे करंती ବା ଗୋଟେ ଛାଡି କେ ପଡେ ଏଇ ପାରନ୍ତି ଓକେ ଏଫ ୱାଜ ସିଟେଡ ଏଟ ୱାନ ଅଫ ଦ ଏକ୍ସଟ୍ରିମ ଏଣ୍ଡ ତ ଏଫ ୱାଜ ୱାନ ଅଫ ଦ ଏକ୍ସଟ୍ରିମ ଏଣ୍ଡ ମାନେ ତ ଏଫ ର ଚାନ୍ସେସ ଏପଟେ ବ୍ରେକ ହେଇଗଲା ଦେନ ଏପଟେ ଚାନ୍ସ କ୍ରିଏଟ ହେଲା ଦେନ ଆସି ଯାଆନ୍ତୁ ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ ୟାର ଅଲଟରନେଟ ବି ଗୋଟେ ପର୍ସନ ମାର୍କ କରିବ ଜି ନେଇକି ତିନିଟା ନେଇକି ବି କାରଣ ବି ଜି ଭିତରେ କିଏ ଆଗେ ବସିବ କିଏ ପଛେ ବସିବ ସେ କଣ୍ଡିସନ ଆମ ପାଖରେ ନାହିଁ ଦେନ ସେ କହିଲା ବି ଆଉ ଏ ମଝିରେ ତିନିଟା ଗ୍ୟାପ ରହିବ ବି ଆଉ ଏ ମଝିରେ ତିନିଟା ଗ୍ୟାପ ନେଇଗଲେ then say that the c was immediate then c was immediate okay then c was la kata kata ke kino to immediate was la obi car era immediate then say that the c of f was the data gap par c of f was the kino to c of f was the data gap okay it is okay clear aaj ke da guru baba ne chalo clear kai na सीआर एक मॉडल दीना क्या पेश हो गया ठीक है सीआर एक मॉडल दीना क्या
Then as an answer, next point. Then say which F was seated one of the extreme end, then F was seated one of the extreme end. B was seated to the right of G. B was seated to the right of G. लेकिन अगर B was seated to the right of G की ना, यदि B was seated to the right of G में आ गया, then conditions satisfied हो जाएगी बड़ी इतने में. Then A condition satisfied करना, then A गोटे चढ़ी बस वो A, then तापर बस वो देखने में C, दिखा चढ़ी बस वो B, then answer. अबे लेकिन अगर D और G पाखा पाखी बस तो ले बिल्कुल से पहुंच. Then D का तो सेम हम देख ला कि D was equal number, okay. Then say गोटे condition देख ला D ना left को जाती बस वो ता A ना right को सिटी बस वो. तान A ना right को क्या तो बस चले दूई. तने D ना left को क्या तो बस पे D ना left को की दूई बस पे आ रची. तने अबे कोई कहो तो D और G पाखा पाखी नहीं पर है. जिन नहीं पर हो चुके ताने D जो नहीं भी बस हो जी ताने ना पाए बोलते लोग को बस में बोली clear but एक और कंडीशन देखते हैं D और E मचे देखते हैं लोग को बस है एक दो तीन ताने एक बस है और E का clear confirm हाँ E ना clear चलो अब किसी डाटा छाड़े देख जन्दी कि B was equal number percent, 3% sit between B and F, okay, 3% sit between B and F, 2% was sit between C and F, okay, 2% sit between C and F, it was A was equal to one of the extreme, B was equal to the right of G, B was equal to the right of G, okay, ये condition तब आ रहा है, ठीक है, 3% was sit between B and G, B is far to the left of, okay, 8 condition तब देख, B was far to the left of, ये ना, ये ना, third to the left of G, D was second, third to the left of E. For second part, now, it will break the huge. The condition that it break out G, that E, D, okay, D, not okay, you must have a G. So, we put a correct condition on the break out G. So, A put a D, okay, then to A put a okay, then to E. The first, second, third part, then A put a okay, then to D, the person. And A will write to D, the man, D will be right to D, the person. The data will come final conclusion. Clear? रेस्ट ऑफ पीरियड्स पर अगर किसी दरकार भी ना आता चलो जो आ क्वेश्चन हो से कुछ हाउ मेनी पर्सन वेयर सीटेड इन द रो रो कितने का क्वेश्चन काम कर रहे आने लगे तो दो ही तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस एकर बारह तेरह चौदह चौदह जोड़ा क्वेश्चन ओके द वेस्ट ऑफ क्वेश्चन विल बी सेम इधर सॉल्व करें तो जहाँ जहाँ क्वेश्चन आस्तु से देखने हो तो वेस्ट ऑफ से है पौधर थोड़ा सॉल्व करेगा मैंने जितने भी क्वेश्चन हैं सब सॉल्व करें ओके चलो गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन देखने में तो आसान गला 85 टू 87 से कुछ जीएस इज कोटेड विद द फॉलोइंग द जीएस रो कोड के द्वारा तो बस का तो जीएस रो कोड फाइंड आउट करया पाइन ले मते अब फर्स्ट फाइंड आउट करया पाइन मोटो कोडी कोडी जीएस अछे लेकिन तो जीएस एफटी रहला जीएस एफटी रहला ए दिना के भीतर कमा के अछे लेकिन तो ए दिना के कमा ना छंदी कमा लैपटॉप भी कमा ना छ टाइम भी कमा ना छ लैपटॉप भी कमा ना छ टाइम भी कमा ना छ टाइम ने लैपटॉप तने एपडे टाइम अछि एपडे लागता बछ पर टाइम एपडे लागता बछ आंसर इज ई बिकॉज़ अब आउ के कॉमन अछि नि के दिटा के भीतर ना बाकी कॉमन है देन आंसर इज ई देन व्हाट मे बी द कोड फॉर फ्लैट फ्लो ओके देन फ्लैट ऑफ फ्लोर का कोड जड़ा पड़ के देखियो लैपटॉप पड़ेगा देन एपडे कॉमन कॉमन की अछि देखियो टीएस अछि टीएस अछि जीएस जीएस कॉमन पड़ेगा तब फ्लोर का कोड बाहर के मतलब हमरा यूएस बाकी है तो सिमिलरली विंडोज कोड बारे में तो हम यूएस बाय डीएस का लिखा हुआ कोड बारे ओके देन फ्लैट आसे ना कार कर कट जो कार एक पड़ अच्छी कार एक पड़ अच्छी तो कार कार कट दे दो अब बाकी सब तो रहेगा कंस्ट्रक्ट क्या बाकी हम कार से तो की कॉमन है तो सीएस एएस केएस ये सब कॉमन रहेगा क्या भाई फ्लैट में अबे मे बी का कोड पूछे तो पॉसिबिलिटी तो ए जी का डाटा को कोड का नियम लगा यूएस डीएस को कोड का नियम लगा ना डीएस अच्छी ना डीएस अच्छी ना की सर यूएस अच्छी ना डीएस अच्छी ना की यूएस अच्छी ना डीएस अच्छी बट एक ठीक वाले की नंतु ना यूएस अच्छी ना डीएस अच्छी ये कहीं ना तो कहना भी डिटरमाइन मारा थे इंसान इतने किसी भावे रखा नहीं देन से पूछे जितना कोड ऑफ द हाउ मेनी
what can be determined. The answer is 2, can be determined. Because of the equivalent that you work to code find out qualified, you work to code find out qualified. Then how can code find out qualified key? Yeah, car code find out qualified. Building, now how many flat, how many floor? Yes, car code find out qualified. Work report find out करके ना क्या because of time लाता हूँ पट्टी अलग करे तो उची करते तो work report find out होगा क्या ना कार भी report find out होगा तो सिर्फ मैं individually आप समझते either ना नहीं कर सके आप समझते either ना नहीं कर सके दी जाए वाला कर लो बोलो उची कार बोलो उची work तो सिर्फ मैं two words लेना go for the next से कौन से लेकिन बेटे कौन नहीं ची जानवर नहीं ची then मार्च नहीं ची then अप्रैल नहीं ची then June day के अच्छी मान के दर्शन देखने होते हैं जे
एस अच्छा माने आ टी अच्छा माने एस देन एडा को बी कंसोनेंट अपन को काना यार चेंजेस किछ होबो नानी काई ना हम कंसोनेंट टू कंसोनेंट भाव को भाव ले देन एकोडा रे आ ओ इंटी गैस ते टी दरे हेयो क्लियर देन आसी जानो जी मा नेक्स्ट वन रिच एंड फाइनली एरेंज ऑल ऑफ देम लेटर इन द अल्फाबेटिकल ऑर्डर देन अल्फाबेटिकल ऑर्डर जे रिसो छि देन आसो बी बी देन आसी जानो बी पर के आसो देखनो तो बी पर आसी जो तो पापा करे जे जे पर तो पापा करे आसो बी बी पर आसो क्यू क्यू पर आर आर पर एस एस कितना लो छोटे दिन का कितना छोटा 5 7 7 8 तक ये देखना तो 1 2 3 4 5 6 7 8 क्लियर then they cheat then which letter will be appear in the second of the right up the second of the right up is answer is s oh ha ta theek kach order of the kete de chhi left to right de ali ya sorry ali ali first as upa ka q up na before as na mera plus ne तो नहीं हमें ब्रेक करना है लेकिन क्यू डबल टेंस है यदि क्यू डबल टेंस होएगा देन होएगा तो आपका कुछ आ तब वे पे एस आ मेरा सॉरी सॉरी ना माइनस अब आ रहा था मेरा प्लस नहीं चार प्लस नहीं थे ना माइनस अब आ रहा क्लियर आई डाल रहा हूं द आंसर इज आर द आंसर इज आर सॉरी इट एक्चुअली सिमिलर इफ से हम एस प्लस लिख तब क्यू लिख तो क्यू से आप बता दीजिए माइनस वाली चीज का प्लस क्लियर हो गया चल गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन सी विच हाउ मेनी सच पेयर्स ऑफ लेटर ओके सो व्हाट इज द आईबीपी आईबीपीएसओ ओके देन एफ एफ आई सी असे अंदर कौन दे छी आई बी पी एस ओ एफ एफ I C E R. Okay, आपसे जब देखिया, इधर कुछ 9, इधर 2, इधर 16, इधर 19, इधर 15, इधर कुछ 6, इधर कुछ 6, इधर कुछ 9, इधर कुछ 3, इधर कुछ 3, इधर कुछ 5, इधर कुछ 8. तो देखिए ना, यदि हमें आपसे बात, मेरे कहाँ कहाँ मौजूद है, क्लियर नहीं पड़ेगा. काका मचे क्रिएट है इधर को सही का उच्च मेन आंसर रेडी काउंट करे दबा देखिबा सबटा बेड्स जो उची एठी नंबर को के जों को नंबर को काउंट करे न दिस जी बाहर न 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 2 पर 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 16 17 18 19 20 21 काटले 19 परे 20 22 काटले 15 परे 16 17 18 काटले 6 परे 7 8 9 10 काटले 6 परे 7 8 9 10 काटले 9 परे 10 11 12 काटले ये के मिले देन आसला नु का पा को जीवा देन एटा जदी हे जाउ छी देन 6 मोटे आस देन आउ का काम अछि आसि परिबो की ओके तबे आसिना तो जीवा तबे बैकवर्ड्स आसिना 2 रे 3 9 16 रे 17 18 9 19 रे 20 21 22 9 15 रे 16 17 18 19 9 6 रे 7 8 9 10 11 9 6 रे 7 8 9 10 11 9 9 रे आ एडा केते बारे 9 रे 10 11 12 13 14 15 9 3 रे 4 5 6 एडा बारे बारे ठीक अच्छे देन डीटा देन फॉरवर्ड से जीवा देन बैकवर्ड से जीवा डीटा का काउंट कर डीटा बार ओके देन आंसर इज 2 यार नंबर जब नंबर जाई पड़े तो देखो 3 को 4 को 5 को 6 में देन का बार देन आसे ऑन द नेक्स्ट 7 कैसे देख ले कि होगा देखो 951 देन देख 954 देन 57 देन 61 देन 64 देन 69 then 70, then I see the 74, then I see the 77, then I see the 80.
क्लियर व्यक्ति के तेज से डाटा माने पर्सन का प्रचार कर रहा है तो देखिए ना तो ये 3% वन बिटवीन ए एंड सी से कुछ ए और सी मतलब तीन ऑप्शन ए और सी मतलब तीन जन ऑप्शन थी ए और सी मतलब तीन जन ऑप्शन को से दे एफ वाज बॉर्न इन कहते देखिए 70 तो F was born in 70 तो F सब जगह पकड़े थे 70 ने जन भाई तो F 70 ने पकड़े थे देन दे देखो ना तो कौन दे ची फोर पीपल वेयर वन बिटवीन आई एंड डी आई और डी मतलब चार जगह लोग पर रहे वेयर आई वाज इन द नाइट का बड़ा रहा और डी का देन दे शी वाज इन द एजेस्ट का डी ई तीन नाम पॉसिबल है ये पकड़े थे देन जे वाज बॉर्न आफ्टर बी J was born by the body taken on after B but before H the and all are the in the event number and all are in the event month the event. G was born immediately after A. G could derive G in the just derive immediately after A the event. Who was born in the event year? Then A is the born in the event year. Then event year by A in the Vosela, ADG, event year by A in the Vosela, ADG. इवन ईयर पर ए यूनिवर्सल आईडी जी बिकॉज़ ऑफ आवर 80 रे बसले भी नहीं करता तळो जागा दे अब ऐसे जान दो से कुछ आई और डी मध्ये ने चट्टा गैप पड़ेगा तो आई और डी मध्ये चट्टा गैप जो हो छी आई से नेगेटिव को छी आई से नेगेटिव के लिए होते दिन का जाएगा हम ए के नीचे में डी डी जब नहीं करे डी देन हमें देखना होगा हमें एच एच को पकड़ ले तळे फिर हम नीचे में एच का देखना तो से देखना एच पकड़ ले एच ऊपर जे पकड़ ले जेर ऊपर को काम को कहते हैं बी को कहते हैं देन बी इन द इवन में बस सोची बी बी इवन में चला देन देखो मैं क्या हो चला देन जे बी इवन में चला देन ये बी इवन में चला नाउ की है मतलब कंडीशन वाइज देखिए हम दो ए और सी मतलब तीनटा गैप पर है ए और सी मतलब तीनटा गैप पर है ए और सी मतलब तो देखो बस जान तो ए सी तो ऊपर के बजाय पर ए सी तोड़ को साथ तो इतने के सी अब देखता हूं तो आई को जो देखी को छोटे लीटर तीन का छड़ दी चार का छड़ दी को की बारी आई ए की जो को दी छोटे लीटर तीन का चार का छड़ दी और आई ए की को का तो छोटे दी का तीन का चार का छड़ दी दी जो को को छी एटा को के मैं ए सी ए को से भी जे ए को से भी बी ए को से भी एटा देखिन तो जे का ऑड नंबर है ना से सब को इनका ये कर देना ये भी पते हमारा 1 2 3 तो ए को का तो सी सी जे को के तो सेम कंडीशन आई ए पर को के छोटे लीटर तीन का चार का छड़ जाकर नहीं इन आई को भी हमन तौर को भी जदी भी नहीं गैस को देन के ता पे जगह रहे नेट के आई को के लिए हमन एक के लिए आई को को छोटी का तीन का चार का छोटी डी के डी को को छोटी ना बाकी जो तीन प्लेस रहे से सब इवन ला बसे वाली का हमें से सब और रहा है तो ये ना ही हमन फाइनल आंसर है ये से ना क्लियर तो से एक बड़े इनको क्वेश्चन आंसर सॉल्व कर दो और जहां जा आंसर करता दिला 80 जो देखना तो देन चार 98 पर आसला इनइक्वालिटी क्लियर इनइक्वालिटी पास ना तो इनइक्वालिटी कौन दे छी से दे छी यू फर्स्ट कंडीशन देखने दो से देख ची यू लेस एफ देख ची देन सी लेस एल देख ची तो फर्स्ट पॉइंट से एक आपको कॉमन लाइन के बीच में जाके यू एफ को से हो ची देखने दो यू और एफ में मुझे कौन कौन डाटा ची यू और एफ वाला ओके एडिट हो ची के एफ वाला देन एफ वाला देख यू और एफ मतलब फाइनल कर रहे हैं ची यू एफ वाला एफ एफ वाला ये दिजा का भीतर किसी कॉमन अच्छी ना देन एक अंदर कॉमन अच्छी किया तो चलो तो सिंगल लाइन है U, then K, then less P, then a sigma O, then O less equal to O less equal to C, then C less F. Then U F बाहर क्यों आना? Yes, U F बाहर आना. The next condition आ सकता है C L को दिखा. C L को देखने को चलो. जैसे C को क्या ची? C A को ची आप बाहर करें. Then L ची क्या आप बाहर करें? Okay. देन आप डायरेक्ट आप पहले देख रहे हो k और l को डायरेक्ट कर देंगे तो बाकी की सब कंडीशन सेम कर दो k और l को नहीं कर दो कहे ना l धर k का बड़ा अच्छी देन k धर b बड़ा अच्छी देन k इक्वल टू वो अच्छी देन c अच्छी देन c का ले आप अच्छी देन l को हम लोग कर देते हैं तो l को क्या अच्छी कहाँ कहाँ से कर देते हैं प्लस c और l से तो ये पीछे वापस आ गए f को काट देते हैं c f में बाहर आ c और l में कौन सी बाहर आ नेटा भाग लो l less c भाग लो ना कि c less a भाग लो पर्टिकुलर आइटम का आंसर इज ओनली वन 99 इज ओनली वन भाग लो क्लियर चलो मैं इसका सेकंड वन को देखो सेकंड वन को यदि देखी से लेकर देखना तो i और u को देख ला देन i और u की तरह कॉमन की अच्छी
y के लिए i less ऐसे करना k greater equal to इसका y y equal to क्या देख लीजिए y equal to लूँ देख लेना देख देखते हैं तो ये बार आने के एक बार sine before ये जब चाहिए और u बिटर के बाहर ही मारे हमारी ये भी बात करते हैं पर जैसे sine before condition दे दिया कुछ लेकिन तो i less क्या दिला then greater equal to y दिला then y equal to then एक बार देखना condition ऐसा होगा था बोलता हूँ जी i less u then i greater u then i equal to u इंटर condition ऐसा होगा था पर डेटा condition ऐसे के भी हम अपन तो सिद्धांत में आए थे ना और क्लियर अच्छी चलो सेशन का ये है ना तुम्हारा थैंक यू ऑल ऑफ यू हैव अ गुड डे आई होप हमारे जहां जहां में प्रॉब्लम सॉल्व करें जहां भी क्वेश्चन सॉल्व करें तो माइंड में आसी थी वो बाय इजीली पूछ पाए चलो थैंक यू ऑल ऑफ यू हैव अ गुड डे कौन दोस्तों